एक्सप्लोर्स मास्टर क्लास, आप सब लोगों का स्वागत है। एक बहुत ही अच्छे इनिशिएटिव इफ्टडा का जो है, जो हर महीने हम एक मास्टर क्लास करते हैं, जहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट्स और असिस्टेंट डायरेक्टर्स, हमारे इंडस्ट्री के काफ़ी लोग ये मास्टर क्लास अटेंड करते हैं। मास्टर क्लास शुरू करने से पहले दो तीन चीज़ें हैं, आप लोगों को शायद रिपीट ऑडियंस को पता होगा, बट काफ़ी नए लोग आज हैं उनको बता दूं कि किसी भी वीडियो कैमरा से या टेलीफोन फ़ोन से शूट ना करें। स्टिल्स आप ले सकते हैं लेकिन वीडियो मत शूट करिएगा, एक रिक्वेस्ट है आपसे, क्योंकि हम इसको प्रॉपरली लोगों तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। वी आर ट्राइंग टू गेट स्पॉन्सर्स फॉर दिस शो, सो दैट दिस शो बिकम्स बिगर एंड बिगर every month, and the entire fraternity of cinema is benefited by this masterclass. आज हमारे जो दुख दो मुख्य मास्टर्स हैं, मैं उनको आपके सामने इंट्रोड्यूस करूँगा और उसके बाद फिर हम अपनी मास्टर क्लास की शुरुआत करेंगे। आज के हमारे मॉडरेटर हैं बहुत ही मशहूर राइटर, डायरेक्टर, एक्टर, जिनका रिश्ता सिर्फ टेलीविजन और सिनेमा से नहीं है, थिएटर से भी है। तो ये कॉम्बिनेशन जो है बहुत लीडर कॉम्बिनेशन है और बहुत कमाल का कॉम्बिनेशन है, और वी आर वेरी लकी that we have a moderator who has all three qualities in him, and a brilliant writer, director, and actor. I welcome Saurabh Shukla ji on the stage. Today's master director, one of our favorites, maker, television and cinema, जिन्होंने अपनी फिल्मों से और अपने टेलीविजन के शोज से काफी इतिहास रचा, इज नन अदर देन आवर फ्रेंड, आवर सपोर्टर एंड अ ग्रेट फिल्म मेकर राइटर सुधीर मिश्रा। Forgot to tell you that Sudhir also is a brilliant actor. जब सुधीर ने ट्रैफिक सिग्नल में एक बहुत ही अच्छा नेगेटिव रोल किया था और लोगों ने जब सुधीर से सड़कों पे ऑटोग्राफ लेना शुरू किया, हम दोनों साथ में चल रहे थे सड़क पे, तो सुधीर का एक्सप्रेशन था, देखो सारे एक्टर थे ना, उन्हीं का सबसे बड़ा एडवांटेज है, हमारी मेहनत आज तक किसी को दिखाई नहीं थी, एक रोल क्या कर लिया, लोग देखो ऑटोग्राफ ले रहे। That's what Sudhir is all about. I request Sudhir ji to take his place and sorry, we have something to do. Okay. क्या होता है ऐसे लोग बगल में खड़े होते हैं तो बहुत सारी चीजें जो है वो भूल जाता है। Sudhir, one second. Sorry. I will. We have lot of guests today in our show, in our master class. I will request Satish Kaushik ji to come on the stage. I will request Amit Khanna ji. To come on the stage. We have Shama ji on the stage. Please, Shama ji, one second, please. We want you on the stage. Please. There's some applause. Atul, please come on the stage. Aye, Shama ji. It's a great pleasure and a great moment for all of us. One has to be very lucky when you have such stalwarts sitting in your show, especially at a time when everybody is so busy in their life and their work. Shama ji, we are really thankful to you for being with us today.
Really thankful. Well, I ran away from the Writers Association. Please. I will now request Shamaji, the most senior writer and person from the film industry, to present a trophy to our master Sudhir Mishra today. Mali? I will request Amit Khanna sahab to present a trophy to Saurabh Shuklaji on behalf of IFTTA and on behalf of all of you. Thank you, sir. Satish Kaushik to gift a poster we IFTTA designs for every masterclass to Sudhir. Poster to Saurabh Shuklaji. Atul, please gift a poster on behalf of IFTTA and thank you. This is what all IFTTA is all about. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. This is what all IFTTA is all about. I request my entire EC, whosoever is here, Thamusa Bhaiye, Kukuji, Saurabh, please come. This is an EC, all members of IFTTA who work day in, day out to make this entire program a success. Thakur Sahib is the Vice President, Senior Vice President of IFTTA. Ashwini Chaudhary is the Secretary. Ali, Puku Kohli, one of the finest filmmakers, action-oriented filmmaker Kuku. Saurabh Verma, again a filmmaker of repute, who is with us. Everybody, every one of us, we really work very hard to see to it that IFTTA does something, keeps on doing something good for the fraternity. Thank you very much. Namaskar, mera naam Saurabh Shukla hai aur IFTTA mein aap sabhi logon ka swagat hai Director's Master Class mein. आज जिनसे हम बात करेंगे उनका नाम है सुधीर मिश्रा. हम सभी इनको जानते हैं और इनका जो भी पूरा इनके बारे में ये क्या फिल्में इन्होंने बनाई या किस तरह की फिल्में बनाई ये हम में से ज्यादातर लोग जानते हैं. थोड़ा बहुत अशोक ने आपको बताया भी. तो एक इंटरेस्टिंग बात ये हुई कि मैं सुधीर को पिछले 23 सालों से जानता हूँ. मैं जब इस शहर में आया था तो सबसे पहले मैं सुधीर से मिला था और उन 23 सालों से मैं सुधीर के साथ हूँ. बीच में कोई गैप नहीं पड़ा, कभी ऐसा नहीं हुआ. सुधीर ने जितनी फिल्में बनाई समहाउ मैं उन फिल्मों में रहा. इनकी एक फिल्म थी इनकार जिसमें मेरे लिए कोई रोल नहीं था तो इन्होंने बुला के मेरे को एक गाना गवाया और डांस करवाया तो वो भी मैंने किया इनके लिए. और इनकी हर फिल्म में और इन्होंने बहुत ये मैं बीच बीच में आपको बताता जाऊंगा इन्होंने बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट अदा किया है मेरे करियर में. द वे माय करियर हैज कार्व टुडे. तो चलिए आज बात करते हैं सुधीर मिश्रा से. जैसा हर फिल्म मेकर या हर कलाकार जो भी फिल्में बनाता है या जो भी कलाकार जो भी पार्ट करता है उसमें बहुत कुछ उसकी अपनी पर्सनल लाइफ का अपब्रिंगिंग का बहुत महत्व रहता है क्योंकि उसकी जो पूरी सोच होती है वो उसके बचपन से काव होती है. वो किस परिवार से आया है, किस तरह के माहौल में रहा है, किस तरह की सोच में वो आगे बढ़ा है. तो शुरुआत करते हैं. यहां काफी लोग सुधीर के बारे में काफी कुछ जानते हैं लेकिन बहुत सारे यंग लोग जो नहीं जानते होंगे उनके बारे में पूरी तरह से. कुछ बातें मैं भी नहीं जानता हूं हालांकि मैं 23 साल से इनके साथ हूं. तो शुरुआत करते हैं थोड़ा सा एक स्मॉल इंट्रोडक्शन से. सुधीर आप किस परिवार से आए हैं और आपकी पढ़ाई लिखाई कहां हुई? मैं अपने बाप का बेटा हूं जैसे ज्यादातर लोग होते हैं. तो मेरे फादर जो है वो मैथमेटिशियन है. लखनऊ का परिवार है चार पुश्तों से.
तो इसलिए वो तो है, लेकिन मतलब थोड़ा सा मैं, मेरे फादर वगैरह मिश्रा लिखते हैं MISRA, हम लोग लखनऊ के हैं, मैं MISHRA लिखता हूँ इसलिए क्योंकि मैं थोड़ा सा रिबेलियन में अपनी माँ की का परिवार जिस तरह से सरनेम लिखता था वैसे लिखने लगा, तो मैं अपनी माँ का भी बेटा हूँ कुछ ऐसा लीनियज में, नहीं तो फादर की होता है ऐसा माना जाता है, तो एक मैथमेटिक्स के प्रोफेसर का बेटा हूँ, लखनऊ का हूँ, लेकिन लखनऊ उतना रहा नहीं हूँ, कन्वीनियंटली ज़्यादातर हो जाता हूँ उधर का, मेरे फादर प्रोफेसर थे तो जहाँ जहाँ उन्होंने पढ़ाने गए, पटियाला में गया तो मैं 2 साल पटियाले से रहा हूँ, 1608 अजीत नगर, तो वो भी कुछ ना कुछ एक सरदारनी ने, क्योंकि मेरी माँ जो थी वो 3 बच्चे थे, अचानक एक बड़े घर से एक प्रोफेसर की सैलरी में पहुंच गए थे पटियाला, तो संभालना थोड़ा मुश्किल था, तो जो हमारी लैंड लेडी थी वो भी थोड़ा सा हमारा ख्याल रखती थी, तो उस घर में भी रहा, तो भैंस से सीधा दूध भी पिया वो सब पटियाले में, वो भी एक लखनऊ के लड़के में काफ़ी कल्चर शॉक था लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग था। फिर एक छोटा सा शहर है जिसके बारे में सब लोग जानते भी नहीं होंगे, एक डॉक्टर सर हरी सिंह गौर थे, उनकी फैंटेसी थी कि वो ऑक्सफोर्ड बनाएंगे और उन्होंने बुंदेलखंड के बीच में ऑक्सफोर्ड बनाया, तो ये इट्स एन ऑड थिंग बट उन्होंने बनाया, उसका विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी का नाम सागर था, मेरे फादर वहाँ पढ़ाने गए, तो मैं वहाँ ज़्यादातर, और अगर कोई फॉर्मेटिव मेरा कोई मतलब पीपल से वेरी फ्रॉम फॉर्मेटिव आपका कहाँ बना, तो मैं सागर को ज़्यादा महत्व दूंगा क्योंकि वहाँ थिएटर होता था, तो मैं कोई 10-12 साल का था तब मैंने पहली बार मैकबेथ इन द राउंड देखा एक्सपेरिमेंटल तरीके में, तो वहाँ का अंग्रेजी हिंदी डिपार्टमेंट बहुत ज़्यादा एक्टिव था, वहाँ बगल में भोपाल था, तो वहाँ अशोक वाजपेयी साहब थे, उन्होंने एक उत्सव करना शुरू किया था, तो बहुत, और वो मध्य प्रदेश जो कला परिषद थी वहाँ पे काफ़ी एक्टिविटी होने लगी थी, तो उस मध्य प्रदेश कला परिषद की वजह से हम दुनिया के हिंदुस्तान के सब कवियों से मिले, मिसाल के तौर हर पेंटिंग देखी, हर थिएटर देखा, तो आई थिंक भोपाल एंड सागर सॉर्ट ऑफ एंड लखनऊ इज क्वाइट रिस्पॉन्सिबल। एक तरफ से मेरे ग्रैंडफादर थे वो थोड़ा सा पॉलिटिकल, एक मेरे ग्रैंडफादर इस तरफ से लखनऊ वाले जो थे वो कितने थे वो भी पता नहीं, क्योंकि वो तो छोड़ के दूसरी दीदी के साथ रहने लगे थे दूसरे घर में, लेकिन मैं अपने परनाना के घर बचपन में रहा, मेरे फादर तो ग्रेट, आई न्यू माई ग्रेट ग्रैंडफादर एंड ग्रेट ग्रैंडमदर वेरी वेल, राइट, दे डाइड वेरी लेट, सो आई मीन दे वर फॉर ऑल लिटरल पर्पसेस माय ग्रैंडपेरेंट्स। My grandfather was this man who lived and sometimes came. थोड़ा अंग्रेज थे, डॉक्टर थे लखनऊ के सबसे बड़े, तो कुछ कई लोग कहते थे कि आप लखनऊ के हो ही नहीं सकते अगर आप SS मिश्रा के पेशेंट नहीं, तो बहरहाल उनकी वजह से थोड़े फायदे थे कि क्वालिटी आइसक्रीम में कोई पैसे नहीं लेता था क्योंकि क्वालिटी आइसक्रीम वाला उनका पेशेंट था, इतना फायदा था उनका, बाकी तो कुछ हुआ नहीं, और वो थे मेरे ग्रैंडफादर जो इस तरफ से थे मेरे माँ की तरफ से, वो उनका नाम DP मिश्रा था और वो एक जमाने में चीफ मिनिस्टर थे मध्य प्रदेश के, तो ज्यादातर लोग उस तरफ से मुझे ज्यादा, क्योंकि वो पॉलिटिकल लीनियंस थोड़ा, वो थोड़ा पटेलाइट थे, मेरे फादर थोड़ा नेहरूवाइट थे, उस द्वंद में मैं बड़ा हुआ। तो मतलब देखा जाए तो फादर की साइड से एक पूरा लीनियज है प्रोफेशनल्स का, डॉक्टर एजुकेशनिस्ट, ये पूरा रहा आपका, और दूसरा मदर की साइड से जो पॉलिटिकल, क्योंकि आपके जो नाना थे वो पॉलिटिकली बहुत ही प्रोफाउंड लीडर रहे, काफी उनका योगदान रहा, इंदिरा गांधी के काफी करीब थे, जो फॉर्मेटिव ईयर थे हिंदुस्तान के उसमें उनका काफी, उनकी बुक भी है जो आप मुझे बताई भी थी, लिविंग इन एरा नाम की उन्होंने किताब लिखी थी। रिडीमिंग फीचर ऑफ डी पी मिश्रा वाज दैट ही वाज आल्सो अ हिस्टोरियन, उन्होंने बहुत लिखा भी है, तो मतलब आई न्यू हिम मोर लाइक दैट, मतलब मेरा उनसे थोड़ा सा मतभेद ही रहता था। हाँ। एक जमाने में जयप्रकाश नारायण उनको मिलने आए थे, तो उन्होंने बोला आप उनको ज्वाइन कर लीजिए जब इंदिरा गांधी के वक्त, तो उन्होंने बोला नहीं आजकल मेरे ग्रैंडसन जो है मुझे मार्क्सिज्म पढ़ा रहे हैं,
तो मैं वो गैली तो बहाना था तो लेकिन हमारा काफी मतभेद होता था उनसे बट ही वाज अ वेरी इंटरेस्टिंग मैन आई लव्ड हिम लाइक अ ग्रैंडफादर एंड ही वाज वेरी प्रोवोकेटिव एंड ही वाज इंटरेस्टिंग आई मोस्टली डिडंट एग्री विद हिम पॉलिटिकली सो जैसा कि सुधीर की फिल्मों में हम इनकी जो भी फिल्म उठा लें चाहे वो इनकी इनिशियल ईयर की फिल्म थी जो बिगिनिंग फिल्म थी इनकी पहली फिल्म जो थी ये वो मंजिल तो नहीं जिसमें बाकायदा एक पॉलिटिकल स्टेट के बारे में एक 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 समय के बारे में बात है और इट इज एक्चुअली अ फिल्म बिटवीन टू एरास इट इज अबाउट दीज थ्री ओल्ड पीपल हु हैव कम टू लखनऊ to redeem whatever guilt they have and what they see jo us waqt ka political halat hai jo bhi us samay ke samaj ki halat thi to uske bare mein ya sudhir ne jaise hazaron khwahish hai jo film jo ki mera aisa manna hai ki hindustan mein agar political filmein bani hai to bahut kam actually politics ke upar bahut sari filmein bani hai jisme hero bandook leke jata hai sansad mein goli maar deta hai lekin political samaj ki jo film hai उसमें सुधीर की फिल्म जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण फिल्म है तो और साथ ही साथ आपको हमेशा फिल्मों में जो कला का जो जो उसका एस्थेटिक है जो या जो सुधीर की समझ है जो जो उनके गानों में उनकी फिल्मों में होती है या जो संगीत की समझ है ये इट्स अ मिक्सचर ऑफ हिज फॉर्मेटिव इयर्स आई बिलीव बिकॉज जो परिवार से इनको मिला और जिन जगहों पर ये रहे और जिन लोगों से ये मिले उसकी वजह से ये जो फिल्में आज हम इनकी देखते हैं उसका जो टोटल रिफ्लेक्शन है वो हमें देखने को मिलता है एक देन डिड यू गो टू दिल्ली हाँ मैं दिल्ली लेट 70s में पहुंचा था हाँ. एमफिल करने अपना साइकोलॉजी में हाँ. तो वहां बादल दा एक बादल सरकार एक बहुत बड़े प्लेराइट है वो एक वर्कशॉप करते थे वहां पे कुछ लोगों के साथ तो मेरा भाई था सुधांशु वो उनके साथ करता था तो वो मुझे ले गया फिर हम लोग बालूदा के साथ हमने बहुत नाटक किए और वो आके दिल्ली में हमारे ग्रुप को थोड़ा गाइड करते थे अक्सर थोड़े रिहर्सल और वी बिकेम पार्ट ऑफ व्हाट बिकेम नोन एज वर्कशॉप थिएटर नाम का एक ग्रुप और एम के रैना थे उन्होंने भी एक नाटक किया था बालूदा का उसका नाम था जुलूस उसके हमने 100-150-200 शोज किए थे दिल्ली में सड़कों पे वो स्ट्रीट थिएटर नुमा किया था बादलदा का तो बादलदा बहुत बहुत इंटरेस्टिंग आदमी थे और एलिमेंट्री मार्क्सिस्ट नहीं थे और उन्होंने थोड़ा उनके सिनिसिज्म ने और उनके जो मतलब बाद में जैसे कि बहुत सारे मार्क्सिस्ट नुमा लोग जो है बहुत दिल टूट गया उनका कोलैप्स जब हुआ सोवियत यूनियन तो हमको बादलदा ने पहले ही तैयार कर दिया था उसके लिए कि दिल टूटेगा बेटा तो वो जो था वो बहुत बहुत इंटरेस्टिंग आदमी थे और उन्होंने दिमाग हमारा खोला और वो उनके बड़े सारे नाटक किए हमने भोमा नाम का एक नाटक था वो किया तो आई थिंक अगर किसी ने मुझे थोड़ा सा मेरा दिमाग सही वक्त पे अगर आपको सही आदमी मिल जाए जो कल्ट नुमा ना हो और जो अपने तरह से आपको ना बनाना चाहे बल्कि अपने आप को ही खोजना जो है नहीं तो सबने फिल्में बनाई है तो अब राय बाबू ने फिल्म बनाई है तो उसके बाद मैं कौन होता हूँ फिल्म बनाने वाला तो एक एरोगेंस का एक्ट भी हो गया कि नहीं नहीं मुझे भी कुछ कहना है तो आपको क्या कहना है जो आपका तजुर्बा है आपका तरीका है तो अगर आप अपनी तरह फिल्म बनाना सीखें आप किसी और की तरह ना बने जैसे कि कभी कभी असिस्टेंट डायरेक्टर जो होते हैं वो कुछ बड़े डायरेक्टर्स जैसे होने लगते हैं तो वो सबसे बड़ी और आई ट्राई टू अवॉइड माय असिस्टेंट बिकमिंग लाइक दैट तो वो जो है वो बादलदा ने सिखाया मुझे वो जो दिमाग जो खोला हुआ और हर चीज को थोड़ा सा सस्पिशन से देखने का और हर चीज को एक्सेप्ट ब्लाइंड फेथ में नहीं करना चाहे वो भगवान हो चाहे मार्क्सिज्म एक समय होता है जब आप when everybody decides कि मुझे किस विधा में जाना है या किस प्रोफेशन में जाना है चाहे जो भी प्रोफेशन हो वो एक्चुअली बचपन में तो बोल दिया जाता है क्योंकि तो जब आप सुनते रहते हैं वो आप बोलते रहते हैं तो ज्यादातर बच्चे यही कहते हुए पाए जाते हैं कि मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ डॉक्टर बनना चाहता हूँ या आजकल फिल्म स्टार या क्रिकेटर बनना चाहता हूँ when did you decide that you want to make films approximately वो क्या होगा बंबई में एक लफ्ज है डेढ़ शाना
बाद में आप सब ऐसा लगता है कि आपने डिसाइड किया था, बट देयर लाइफ इज अबाउट अ काइंड ऑफ एक्सीडेंट. मैं विनोद दुआ, एक मेरा बड़ा सीनियर था दोस्त दिल्ली में, वो एक युवमंच नाम का एक प्रोग्राम करता था दिल्ली दूरदर्शन के लिए. तो एक दिन उसने मुझे फोन किया, बोला मैं थिएटर कर रहा था, उसने बोला यार विनोद चोपड़ा नाम का एक आदमी है, तू सिनेमा बहुत दिखता है तो तू सवाल पूछ ले उससे. मुझे कुछ दो गेस्ट हैं, एक कपिल देव है, एक विनोद चोपड़ा है. तो सवाल पूछ, तो मैं आया, विनोद था, विनोद से बात हुई. विनोद की जो फिल्म थी पहली, जो लोगों को पता है कि नहीं, इनकाउंटर विद फेसेस डॉक्यूमेंट्री थी एक बनाई हुई जो ऑस्कर के लिए नॉमिनेट हुई थी. तो उसके बाद वो थोड़ा, विनोद तो हमेशा ही थोड़ा वैसे ही था पहले से, उसको लगता था और कोई है ही नहीं, मैं ही मैं हूँ. तो विच इज द इंटरेस्टिंग थिंग अबाउट विनोद. सो वो उसने मुझे बोला तू आया, ऐसी सीधा बता एक 10 मिनट की कॉन्वर्सेशन के बाद कि तुम्हारे मैं क्या करूँगा. बोला घूम पकड़ना सीख ले. तो मैंने सीख लेता हूँ और मैं ऐसे ही उठ के चला है. okay. और वो वहाँ पे कुंदन शाह था तब, वो एक जमाने में वो जो आर्ट फिल्म नुमा जिसको कहते थे, पैरेलल सिनेमा कहते थे जिसको, वो क्यों बन रहा था वही नहीं समझ में आ रहा था. हम क्यों आए थे वही नहीं समझ में आ रहा था. ना टेलीविजन था, ना हम ये करना चाहते थे लोग, तो क्यों आए थे पागल से. तो आपस में लोग एक दूसरे को नौकरियां देने लगते थे. तो विनोद की फिल्म पास हुई तो उसने कुंदन शाह को प्रोडक्शन मैनेजर बना लिया. कुछ पैसे वैसे मिल गया तो वहां कुंदन शाह मिल गया जो प्रोडक्शन था. मैं सजाए मौत फिल्म का नाम था. तो वैसे ही वो लोग 3.5 लाख में फिल्म बन गई. वहां कुंदन बैठा हुआ था. अब कुंदन जो है उसकी बीवी जो कह रही थी उससे कि तुमको लंदन जाना पड़ेगा क्लार्क बनने के लिए बेकरी. अच्छा. क्योंकि यह क्या कर रहे हैं यार, फिल्में मैं बना रहा. तो फिर उस वो मेरे घर, मैं सायन कोलीवाड़ा पीछे रहता था, वो सायन में रहता था. हम लोग 5-6 लोग एक घर में रहते थे, जमीन पर सोते थे. तो वो हमारे घर पे आ जाता था देखने के लिए, क्योंकि बीवी डांटती थी घर में. तो मैंने कहा क्या कर रहा है. उसने कहा जाने के घर. वो कुछ उसका नाम तब जाने घर नहीं था, तो कहानी लिख रहा. तो मैं भी बैठ के उसके साथ देखने लगा. तो ऐसे ही कुछ हो गया, ऐसे ही कुछ मजे कर रहे थे, ऐसे ही कुछ एक फिल्म कल्ट फिल्म हो गई. वो उसमें इस तरह के लोग जुड़ गए. सतीश भी था वहां पे तब. तो सतीश ने अभी यहाँ पे, अब सतीश और संजीत ने डायलॉग लिखे. वो भी डिवीजन जो है वो आर्टिफिशियल है. हाँ. कि ये जो डिवीजन है कि इसने स्क्रीन प्ले लिखा, उसने डायलॉग लिखे, ये एक्चुअली सतीश ने भी उतने स्क्रीन प्ले लिखा. वो क्या था वो पता नहीं है. वो ऐसी कुछ बात करते करते और ऐसी कुछ बनते बनते वो फिल्म बन गई. मतलब किसी ने कहा कि बाप दम आलू, तो सतीश ने कहा बाप आलू. वो जो सीन्स थे वो सतीश का और नसीर का, वो उसमें एक कमरे में फोन एक्सचेंज हो जाता है. तो नसीर चिल्ला रहा था कि ऐसे कैसे फोन गिर जाएगा, ऐसे फोन गिरता है वो भाग गया. तो अब वो ऐसे उसमें, लेकिन उस कंफ्यूजन में कोई फिल्म नहीं सोना छोड़ना चाह रहा. शायद इसलिए क्योंकि किसी पास और कोई काम ही नहीं था. तो शाम को कम से कम आलू गोभी मिलती थी, रात को गोभी आलू मिलता था, बीच में चाय मिलती थी. तो इसमें कोई छोड़ ही नहीं जा रहा था. सब कह रहे थे क्या पिक्चर बन रही है. सारे एक्टर बोल रहे थे क्या है, कोई ऐसी पिक्चर. क्योंकि तब 8 फिल्म होती थी शाम में निकलती, सीरियस फिल्म होती थी. ये क्या है, इसको कोई फिल्म है. हाथ पैर गिर रहा है कोई, कोई रात को अंधेरा है, कोई ट्यूबलाइट हो रही है, कोई नीना गुप्ता की आवाज आ रही है, क्या दबा, ये क्या हो रहा है. तो ये जो सब चीज थी उसके बीच में वो महाभारत का सीन है, उसमें डेड बॉडी है, वो एक्सप्रेशन बदल रही है. अब वो डेड बॉडी क्यों एक्सप्रेशन बदल रही थी, वो इसलिए क्योंकि रेणु सरोजा जी वो स्टेज उसमें थी, शूटिंग पे थी. तो उसको उन लोगों को ओमपुरी का परफॉर्मेंस ठीक नहीं लग रहा था, क्योंकि ओमपुरी लास्ट मिनट आया था. इनफैक्ट लास्ट मिनट आया था, क्योंकि जो बाद में एक बड़े सीरियल में विनोद नागपाल थे, उन्होंने लास्ट मिनट मना कर दिया. अच्छा. मैं नहीं करूंगा. तो हम और कुंदन भागे भागे गए, तो बांद्रा स्टेशन पे ओमपुरी टिकट खरीद रहे थे. तो उनको बोला तू फिल्म करेगा, तो चलते चलते उन्होंने हाँ कर दी, क्योंकि उनके पास भी ऐसे कुछ करने को था नहीं. तो रेनू को अगर वो लगा कि ये जो सीन हो रहा है जल्दी जल्दी में, उसमें इंटरकट क्या होगा, तो वो सतीश शाह का शॉट लेने लगे. डेड बॉडी का कोई रिएक्शन होता है क्या, तो डेड बॉडी का रिएक्शन शॉट लेने लगे. अब वो सतीश शाह था, वो थोड़ा रिदम में था कुंदन के साथ, अकेला वो
उसने बोंगा की थी उसकी जो फिल्म थी। अच्छा, तो वो फिल्म जो थी वो उसने क्योंकि की थी तो वो समझने लगा तो उसको कुछ करने को नहीं। अभी रेनू कुंदन और सतीश ये सारे क्लासमेट्स हैं ओम इंस्टीट्यूट में, तो अपना हर शॉट में एक्सप्रेशन बदलने लगा। तो डेड बॉडी का देखो एक्सप्रेशन बदलता है। अब उसने फिर कंटिन्यू किया पूरे महाभारत सीन तक। तो क्या करे तो एक्सप्रेशन वो उस इम्प्रोवाइजेशन में उस स्पिरिट में वो कुंदन की मैडनेस में वो सारे लोगों की मैडनेस में है ना, एक नसीर के चिल्लाने में और गुस्से में पर भी पैशन में भी साथ में जोड़ने के वो एंड में वो पुरी साहब ने बोला मुझसे यार स्क्रिप्ट तो बड़ी अच्छी है लास्ट सीन के तो इसमें मतलब वो कभी कभी बट सब लोग इतने टैलेंटेड थे। अब देखो ना उसमें मतलब विनोद प्रधान कैमरामैन, रेणु सलूजा एडिटर, कुंदन शाह डायरेक्टर, ये जो राइटर्स हम लोग जो सब थे उनको छोड़ दो, एक्टर्स नसीर थे, ओमपुरी था, रवि पासवानी थे, पंकज कपूर थे, इवन छोटे छोटे रोल में राजेश पुरी था उसके बारे में भूल रहे आप लोग सब लोग, लेकिन वो बहुत अच्छे सारे टैलेंटेड नीना गुप्ता, भक्ति बर्वे ग्रेट एक्ट्रेस, मतलब प्रॉब्ली द बेस्ट थिएटर एक्ट्रेस मराठी थिएटर एवर सीन, वो सारे लोगों को मिल के उस जो टैलेंट का एक धमगढ़ हुआ उसमें फिल्म बन गई और उसमें मैं फिल्म बनाना सीख गया। अच्छा, बिकॉज दैट वॉज माई स्कूल। मेरे 4,000 रुपए मिले थे जो भी स्क्रीन प्ले का क्रेडिट है उसमें और असिस्टेंट का है, उसमें 4,000 रुपए मिले थे, बट मुझसे फिल्म ने 4-5 मुझे देने चाहिए थे एक्चुअली पैसे सीखने के लिए। हाँ, मुझे तो कुछ आता नहीं था उस वक्त तो क्योंकि कि पैसे नहीं सब हो गया ऐसा था। सो एक छोटा सा डेविएशन लेते हैं यहां पर, जाने भी दो यारो, वॉज अ ह्यूज सक्सेस व्हेन इट केम इट बिकेम इंडस्ट्री डिड नॉट एक्सेप्ट ना, इंडस्ट्री हैज नॉट एक्सेप्टेड अ लॉट ऑफ फिल्म्स, अ नंबर ऑफ फिल्म्स व्हिच वर एक्सेप्टेड बाय द ऑडियंस एक्चुअली, ये बड़े सारे एग्जाम्पल है लेकिन इसमें बहुत क्लियर एग्जाम्पल है जाने भी दो यारो। तो जाने भी दो यारो वाज अ एक थिएटर ओनर है उदय कौशिक, प्रिया शर्मा चलाते हैं दिल्ली में पहाड़गंज में, उनसे बात करिए वो बताएंगे कि 56 हफ्ते मॉर्निंग शो में जाने भी दो यारो वहां चली थी। करेक्ट, शीला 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 पहाड़गंज करेक्ट। तो व्हेन इट बिकेम अ वेरी सक्सेसफुल फिल्म, तो ये जितने जितने टैलेंटेड लोग थे, यहां तक कि जैसा तुमने मुझे बताया था एक बार कि द प्रोडक्शन मैनेजर ऑफ जाने भी दो यारो वाज हु? विनोद चोपड़ा। वो इसलिए क्योंकि वो एनएफडीसी में जो थे उनको कुंदन बेचारा संभाल नहीं पाता, बार बार निकाल देते थे तो विनोद ने कुंदन जो है वो छाता लेके चलता था, नोटबुक लेके चलता था, तो कोई सीरियसली नहीं लेता था उसको। तो हमने विनोद को इसलिए रखा था कि यार हम लोगों को फिल्म बनाने थे तो संभाले तो कोई उन लोगों को, वो संभालता था। तो मुझे याद उसकी बगैर उस वो बड़ा इंपॉर्टेंट फंक्शन था, उसके बगैर फिल्म बनती है। बिल्कुल। तो जैसा मुझे जब मैं कॉलेज में था, मेरे खास कॉलेज में ही था, फर्स्ट ईयर में था जब ये फिल्म आई थी, उस वक्त से लेके आज तक ऐसा होता है कि जब भी कोई फिल्म आती है जो कि एक अलग तरह की फिल्म होती है, इट ब्रेक्स अ ग्राउंड, सो अब थोड़ा सिनिकल हो जाता है आदमी समय देखते देखते, लेकिन हमेशा लगता है कि नाउ द फेस ऑफ सिनेमा विल चेंज, नाउ द ट्रेंड विल चेंज, नाउ एवरीथिंग विल चेंज, दो इट डज नॉट हैपन दैट वे। ऐसा नहीं है कि एक फिल्म आती है वो सब कुछ। तो जाने भी दो यारों जब आई थी तो अचानक हम लोगों को ऐसा लगा था कि अब जो है हिंदुस्तान में वो अलग तरह की फिल्में बनने लगी एंड दे विल बिकम ह्यूज हिट्स लाइक व्हाटएवर इज अ हिट टुडे इटसेल्फ। सो ये सब होने के बावजूद आई एम श्योर कि जितने ये जितने टैलेंटेड लोग थे ऑलमोस्ट सभी लोगों ने बहुत अच्छा किया, डिड यू ऑल स्टार्ट एनी मूवमेंट आफ्टर दैट, डिड यू थिंक ऑफ गोइंग अहेड एंड मेकिंग मोर फिल्म्स लाइक दैट, डिड यू ट्राई दैट एंड वाज देयर एनीबडी टू सपोर्ट यू मॉनेटरीली? इंडिपेंडेंट लोगों सारे प्रॉब्लम उनकी इंडिपेंडेंस ही होती है, तो वो क्या प्रॉब्लम ये है कि हम लोग आपस में ही नहीं एग्री करते। हम लोग कहां एग्री करते, हम लोग आपस में बेवकूफी के झगड़े करते रहते, फलाकी फिल्म अच्छी नहीं है, उसमें यार वो बात नहीं थी, हम पॉलिटिकल ज्यादा है,
अरे भाई छोड़ दो यार, पॉपुलर लोग तो सबको मालूम है, धंधा कर रहे हैं सब आपस में, खुश हैं एक दूसरे के, हम लोग झगड़ा करते रहते हैं ना। ध्यान से सुनिएगा इस बात को, देखिए हम लोग क्या है, वी शुड नॉट प्रॉब्लम विद टू इंटेलिजेंट सॉर्ट ऑफ पीपल हु थिंक अबाउट देमसेल्व्स इन दिस वे इज दैट दे टेक ऑन द मेंटल ऑफ क्रिटिक्स आल्सो। भाई मैं कौन हूं ये डिसाइड करने वाला कि कौन सी फिल्म का क्या महत्व है, वो तो वक्त डिसाइड करेगा ना कि आज कागज के फूल है बड़ी फिल्म की नहीं, चाहे उसको फिल्म फेयर अवार्ड मिला था या कान फेस्टिवल में नहीं गई थी या नेशनल अवार्ड मिला था कि नहीं, वो इरेलेवेंट है कागज के फूल में या प्यासा में, क्योंकि वो उन अवार्ड से ही बड़ी है ना। करेक्ट, तो वक्त ही तो एक है जो डिसाइड करेगा कि पाथेर पंचारी बड़ी फिल्म है कि 56 में जो दूसरी कमर्शियल हिट थी वो बड़ी फिल्म है, हो सकता है जैसे वक्त डिसाइड करता है कि अमर अकबर एंटनी बड़ी फिल्म है, वो भी ऐसा नहीं कि पॉपुलर सिनेमा में कुछ अच्छा ही नहीं होता, कुछ भी अच्छा हो सकता है, दैट्स द मैजिक ऑफ इट ऑल। वो बनाने वाला होना चाहिए, वो नियत कुछ उसमें जो एक आदमी अड़ा होना चाहिए, उसका कोई एक विजन होना चाहिए, साथ में कुछ लोग उसे एग्री करने चाहिए, सबको आपस में कुछ मजा आना चाहिए, एक्टरों को मजा आए या ना आए वो इरेलेवेंट है। बिकॉज वो फिल्म एक्टर को बहुत पसंद आई होती है शूटिंग में, तो अक्सर लोग बोले यार बड़े आराम की शूटिंग थी, को मैं एक ट्रॉली लगा था बड़ा अच्छा डायरेक्टर है यार, कहीं पे भी शूटिंग करने वो एक्टर को थोड़ी तकलीफ और गाली दे, आप देखिएगा जिस दौरान गाली दे रहा है ना एक्टर किसी डायरेक्टर को फिल्म को, वो फिल्म अक्सर अच्छी होती है, बट बहरहाल इस तरह से कोई अच्छी फिल्म बन जाती है, देयर इज नो रूल कि कहीं पे भी एक गॉडफादर पॉपुलर फिल्म बहुत अच्छी फिल्म है, गोडार्ड की फिल्म अच्छी फिल्म है, कोई भी फिल्म अच्छी हो सकती है, वो तो एक्सीडेंट है, वो दैट्स यू कांट प्री डिसाइड दैट काइंड ऑफ थिंग, इट्स अ combination of too many things. So that means the success of Jaane Pe Do Yaaro was no guarantee after that, or it did not... Nobody asked Satish is here, we are all here. Nobody ever attempted to make a Jaane Pe Do Yaaro because we kind of secretly, I think, understood that ye kuch combination mein kuch ho gaya. Ab iske baad isko try karoge akele to wo gadbad ho gaya. Okay. So wo bada, you know, so everybody went in their own ways. I made different films. Yes. I mean, there is a big influence if you look secretly, if you look deeply, then Jaane Pe Do Yaaro was very influential in my cinema. Okay. The spirit of it, not the overall, bahar ka jo farcical uska correct. Not the andaaz hai, wo andaaze baya mein nahi hai shayad influential. Lekin aap agar hazaron ka last scene dekhoge, uski absurdity, aur aap Jaane Pe Do Yaaro dekhoge, to aapko uska asar dikhega. आप अगर अगर आप देखोगे, लेकिन अंदाजे बया हम सबका अलग अलग है और वो बहुत थोड़ा सा मुश्किल फॉर्म है जाने में यार उसको निभाना, एंड तक इतने टैलेंटेड लोगों का साथ में होना और साथ में निभाना वो थोड़ा होता कम है, होगा जरूर, यंग लोग कुछ करेंगे। सो जब उसके बाद हाउ मेनी इयर्स लेटर डिड यू मेक योर फर्स्ट फिल्म? I made my first film in मैं 84 में last thesis किया था मैंने 85 में खामोश, मनोज चोपड़ा की thriller थी, किसी ने अगर नहीं देखी हो तो जरूर देखिए, मेरी favorite फिल्मों में से थी, बहुत बहुत चाणक्य में देखी थी, हाँ तो वो उसमें last thesis किया था, जब जा रहा था तो शूटिंग के लिए खामोश की, तो मैंने ये वो मंजिल तो नहीं की स्क्रिप्ट लिखी थी, वो सबमिट करके गया था NFDC में, जब वापस आया तो वो पास हो गई। वो एक इंटरेस्टिंग दौर था कि श्याम बेनेगल, शशि कपूर, अरविंदन, बासु भट्टाचार्य, ये तरह तरह के इंडिपेंडेंट से लोग थे जो NFDC के बोर्ड में थे, जो किसी की सुनते नहीं थे, तो ऋषि का चेयरमैन थे, तो वो जब हो गई तो ऋषि राय की मैं बहुत इज्जत करता था, लेकिन मेरा बड़ा झगड़ा हो गया था उनसे, क्योंकि वो बोल रहे थे कि जब पास हुई फिल्म तो बोलने लगे नहीं तुम 16 mm में बनाओ, तो मैंने कहा यार 16 mm में क्यों बनाओ यार, मतलब वो जो है मैं 35 बना रहा हूँ जिस पे, लेकिन उन्होंने इंसिस्ट किया था, मेरा मुझसे बहुत नाराज हुए थे क्योंकि मैंने शायद यूज के एरोगेंस में ज्यादा कह दिया था, बट फिर मैं 1.5 साल इस वक्त ये फंसी रही क्योंकि मैं इंसिस्ट कर रहा था कि मैं 35 में बनाऊंगा, बट वो फिर फिल्म बनाई मैंने 16 में, अच्छा 16 में हाँ बनाई, वो अभी भी मैं देख नहीं पाता हूँ, और सुना है कि NFDC ने उसका नेगेटिव घुमा दिया,
बट वो दैट्स अनदर थिंग बट उसको रेस्टोर करने में मिला एक प्रिंट उससे बट वो फिल्म जो थी वो पहली फिल्म मैंने बनाई एंड जावेद साहब ने कहा था कि उस जमाने में जोक था कि जावेद साहब बोलते थे मिलिए सुधीर मिश्रा से इन्होंने अभी अभी अपने पैरों में अभी तनवीर मार ली एंड देन द सेकेंड फिल्म यू मेड सो द फर्स्ट फिल्म ऑब्वियसली इट वॉज नॉट कमर्शियली एक्सेप्टेड नहीं यार उस समय एनएफडीसी का चक्कर था फिल्में रिलीज नहीं होती थी लेकिन मैं आपको बताऊं छोटी सी रिलीज होती थी लेकिन जो दूरदर्शन का प्रीमियर होता था ना वो बहुत बड़ा इवेंट होता था अच्छा क्योंकि संडे को सिर्फ दूरदर्शन था करेक्ट करेक्ट और सारा हिंदुस्तान देखता था करेक्ट सबसे बड़ी आज आप बोलते हो किसी फिल्म की टीआरपी किसी टीवी प्रोग्राम में टीआरपी 4.5 है करेक्ट तो आप बोलते हो बहुत अच्छा है करेक्ट करेक्ट तो इनकी टीआरपी इन फिल्मों की 80 होती थी करेक्ट महाभारत की होती थी तो लाहौर खाली हो जाता जब बुनियाद आता था है ना तो वो आप इमेजिन नहीं कर सकते उस इवेंट का मतलब आज चॉइस है वो बहुत अच्छी बात है लेकिन जब एक कम्युनिटी एक साथ देखती है तो उसका असर होता पूरे मुल्क पे क्योंकि एक ही चीज देख रही या तो बुरा लग रहा है उसको क्या ये अरे संडे को कश्मीर में मेरे दोस्त कहते हैं जब जम्मू में वो लोग देख रहे होते थे बोले अरे यार ये वो मतलब तो नहीं आ रही यार क्योंकि वेटिंग द होल वीक फॉर अ फिल्म तो पॉपुलर नहीं आई या कई लोग तो यू सी द इम्पैक्ट ऑफ इट वाज ग्रेट सो इट मेड आर यू नो द व्हाट इज योर अवार्ड व्हाट मेक्स यू व्हेन पीपल योर वर्क इज लाइक राइट सो बिसाइड्स दैट नेशनल अवार्ड एंड ऑल दैट विच वी गॉट ये वो मंजिल तो नहीं ऑल्सो शोड इट ऑल्सो अ शो रील एंड आई रियली एंजॉयड मेकिंग द फिल्म होल्ड्स अ वेरी स्पेशल यू नो प्लेस इन माय हार्ट मतलब मेरे हीरोज थे बचपन के थिएटर के मनोहर सिंह अभी तनवीर बीएम शाह पंकज कपूर थोड़ा सीनियर था मेरे से तो मैं दिल्ली जब आया था तो उसका प्ले देखता था चोपड़ा कमाल नौकर जमाल वॉइस एक ही वॉज अ अमेजिंग एक्टर ऑन स्टेज रंजीत कपूर के प्लेज होते थे आई ग्रू अप एडमायरिंग द पंकज इन सबको जिनको मैं बहुत लाइक करता था जो मेरे दोस्त भी थे और ये थोड़ा बहुत उन सबके साथ फिल्म बनाई थी मैंने मुझे बहुत मजा आया पहली फिल्म और अब जो आखिरी फिल्म अभी आखिरी इन सेंस जो अभी लेटेस्ट फिल्म जो आपने बनाई दासदेव हाँ दासदेव पहली फिल्म जब मैंने देखी थी तब भी उस समय और कुछ और फिल्में ऐसी बन रही थी जिनमें बिल्कुल लाइफ लाइक एक्सपीरियंस होता था लोग बात करते थे लगता था कि हाँ बात ही कर रहे हैं वो कैमरे से नहीं बात कर रहे या आपको कोई हिस्ट्रॉनिक नहीं दिखा रहे हैं तो उसका उसमें उस वक्त ऐसा बहुत लगा था कि ये बड़ी अच्छी एक्टिंग है एक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से और फिर जब मैंने तुम्हारे साथ काम करना शुरू किया तो मैंने एक पूरा प्रोसेस देखा कि किस तरह से तुम एक्टर्स को छूट देते हो और फाइनली जब अब किया तो इस बार काफी पहली फिल्म से जो मैंने जो 95 में इस रात की सुबह नहीं की थी और अब मैं हर आदमी ग्रो करता है हर आदमी अपना तरीका बदलता है उसी तरीके से कुछ चेंजेस आए नाउ व्हाट इज द डिफरेंस इन टर्म्स ऑफ डीलिंग विद एक्टर्स लाइक हाउ डू यू टैकल योर एक्टर्स हाउ डू यू इंस्पायर देम टू डू व्हाट यू वांट टू गेट आउट ऑफ देम इन द फर्स्ट फिल्म एंड इन द लास्ट फिल्म व्हाट इज द चेंज यू थिंक दैट यू हैव जब मैं नया नया बंबई आया था तो इंस्टीट्यूट के लड़के बड़े मिलते थे मैं आई ओ अ लॉट टू द इंस्टीट्यूट बिकॉज़ माय ब्रदर वेंट टू द इंस्टीट्यूट एंड ही टॉट मी व्हाट ही लर्नड देयर सो मैं ग्रहा भी बहुत इंस्टीट्यूट में जबकि ऑफिशियली नहीं गया बहरहाल बट मेरा एक डिसएग्रीमेंट होता था इंस्टीट्यूट के लड़कों से हमेशा वो बोलते थे हैंडल एक्टर्स तो मैं बोलता था यू डोंट हैंडल एक्टर्स हैंडल नहीं करते हो आप यू वर्क विथ एक्टर्स तो एक्टर कोई एक जनरल टर्म नहीं है कि एक्टर तरह तरह के एक्टर्स होते हैं तो आप बेवकूफी हो गए अगर नसीरुद्दीन शाह को करके दिखाओगे कुछ गधे ही हो गए है ना और कुछ को करके दिखाना पड़ता है ना हर जगह मतलब यू वर्क विद एवरी एक्टर बाय यूजिंग हिज यू कास्ट हिम फॉर दैट यूनिकनेस एंड यू अलाउ दैट यूनिकनेस टू फ्लावर नो भाई अलग अलग
हर एक्टर को भी जरूरत अलग होती, कुछ ज्यादा निर्भर होते हैं, जैसे ओमपुरी के साथ अगर आप काम करो तो जो आप लास्ट मिनट पुरी साहब को बोलोगे ना वो ठक होगा, आपको लगेगा ही वो प्रिपेयर नहीं। वो मुझसे नाराज होते थे, यार रात बहुत है तेरी शूटिंग में। मैंने कहा जो स्क्रिप्ट पढ़ी थी तो उसमें लिखा था नाइट एक्सटीरियर, उसका मतलब होता है रात बाहर। बहरहाल बट वो लास्ट मिनट पे उनको आप बोलो, इतने स्पॉन्टेनियस एक्टर मैंने लाइफ में नहीं देखा। उनका जो प्रिपरेशन है वो अपने ही है, कुछ किस तरह से कर रहे हैं नेवर यू विल नेवर सी इट, बट ही इज प्रिपेयर्ड। यू आस्क हिम टू टेक्निकली एडजस्ट एनीथिंग। आप बोलो सर आधे बैठ के आपको स्टैंडिंग वाला शॉट दे दो, कुछ पैर फैला दो, फिर भी क्लोजअप में ऐसा लगे कि आप बड़ा रोमांटिकली देख रहे हो किसी को, पुलिस साहब को कोई प्रॉब्लम है। आप नसीर को बोल के देखो ऐसे झापड़ पड़ेगा, आप बोल के देखो कभी नसीर को पैर फैला के तो अलग अलग थे। शबाना के साथ आप को डायरेक्ट करो, एंड दीज आर आई एम डिलीबरेटली टेकिंग नेम ऑफ ऑल ग्रेट एक्टर राइट। तो आप शबाना को कोई एक सीन तो आपको पूरा सीन पूरी फिल्म समझानी पड़ेगी। अच्छा, शी वॉन्ट्स टू अंडरस्टैंड दैट कॉन्टेक्स्ट इन विच यू आर टेकिंग दैट शॉट and she will discuss it with you. तो वो उनका method है, I have no problem. जो जिसका method है, I follow that actor's method. And it will be my job for him to come up on the stage. For me, वो जिस तरह से भी चाहे, वो जो भी मुझे एक दो दिन में समझ में आया था ना, कैसे जैसे तुम्हारे साथ सौरभ के साथ मैं काम करता हूँ, तो जो मुझे रोल समझ में नहीं आता ठीक से वो मैं सौरभ को दे देता तो वो फिर इन कर देता है कुछ, है ना। फिर मैं उसको बोलता हूँ, और सौरभ को अक्सर मैं डायलॉग पूरे नहीं बताता हूँ। अगर इरफान और सौरभ का सीन चल रहा है तो इरफान जो डायलॉग है वो बोल रहा है जो लिखे हुए, इसको मैंने रफली बताया हुआ है क्योंकि लिखता भी। तो ये इसके साथ मुझे समझ में आया कि जब इसमें थोड़ा सा अपना कुछ आता है अपना, तो ये बेटर होता है। तो अलग है, इरफान एक अलग ही एक्टर है, कमाल एक्टर है ना, जो कि ढूंढता रहता है कुछ। इरफान इज द वन एक्टर हु इज नॉट इंटरेस्टेड इन हिज परफॉर्मेंस एज मच एज द ओवरऑल फिल्म। तो उसको इंटरेस्ट नहीं है, वो तो अपना रोल तो कर ही लेगा, वो उसको पता है। लेकिन उस सीन का क्या इंपैक्ट है, उस सीन का मकसद क्या है, उसमें इंटरेस्टेड है, वो कमाल है। वो कभी कभी अपना अपना मोमेंट छोड़ देगा दूसरे एक्टर के, करेक्ट, कि वो सीन में, क्योंकि उसको पता है अगर फिल्म वर्क करेगी तो वो वर्क करेगा, तभी आप वर्क करोगे। तो मैं तो अक्सर एक दो सीन में आई हैव फॉलोड इरफान, जो उसका ये सारी जिंदगी में व्हेन इरफान वाज परफॉर्मिंग आई फाउंड हिज रिएक्शन सो गुड दैट आई चेंज द एंड ऑफ द सीन एंड फॉलोड हिम बिकॉज हिज इंस्टिंक्ट फॉर हिज पार्ट वाज करेक्ट। और वो जो चेंज था वो वाज नॉट फॉर दैट कैरेक्टर बट फॉर द अदर कैरेक्टर, because he was taking me in the opposite way. So overall, तो आप अब वो इरफान की तरह जिस तरह से आप काम करें इरफान के साथ, हराज में सब नहीं कर सकते। I'm saying फिर अलग अलग है, अब राहुल भट्ट है, you know who comes in दासदेव, so there is another relationship. He comes with a certain intensity, he comes with a certain whatever, but now he's now coming into cinema, so you lay the ground, but you never ask him to mimic you. Correct. You never impose. Otherwise, why have you cast that person? No? Chaini Ahuja ho, Chitrangada ho, koi bhi ho. तो मुझे एक चीज तो समझ में आई कि अगर आपको एक फिल्म मेकर के साथ 23 साल तक लगातार उसकी हर फिल्म में रहना है तो उस रोल को जरूर एक्सेप्ट करिएगा जो उसकी समझ में नहीं आया। तो गारंटीड आप उसकी हर फिल्म में रहेंगे। बट इट हैज बीन मैं थोड़ा सा यहां पर अभी तक मैं सुधीर के बारे में बात कर रहा हूं तो मैं थोड़ा सा अपने बारे में बता देता हूं कि आई ऑलवेज हैड दिस प्रॉब्लम बिकॉज आई वॉज ऑलवेज फैट एंड समहाउ बिकॉज ऑफ द फैट ऑन द चीक्स एंड आई थिंक आई हैव अ काइंड ऑफ अ सॉफ्टर फेस दो देर इज अ वेरी एंग्री माइंड इन साइड सो पीपल ऑलवेज फाउंड मी क्यूट और व्हाटएवर। बचपन में भी मेरे गाल खींचना चाहते थे और बड़ा जब हुआ तो भी यही चाहते थे कि मैं उनको हंसाता रहूं एंड आई हेटेड द आइडिया ऑफ बिकमिंग और बीइंग कॉल्ड अ कॉमेडियन। आई हैव
I think comedy is the finest form of art, but I hated the idea. And when I came here, मैंने Bandit Queen से अपना करियर शुरू किया था. मैं शेखर कपूर की Bandit Queen में था. और उसके बाद जब मैं यहाँ आया तो जो मैंने पहली फिल्म की थी वो थी इस रात की सुबह नहीं. और इस रात की सुबह नहीं में सुधीर ने, मैंने कभी नहीं सोचा था कोई मेरे को ऐसा रोल देगा, एक किलर का रोल जिसकी वाइफ एक कॉन्ट्रैक्ट किलर का रोल हूज हार्टलेस और उसकी वाइफ का मर्डर होता है एंड दैट नाइट ही इज अ विशियस माइंड आउट टू किल टेक रिवेंज बट जस्ट नॉट अ विशियस माइंड बट ऑल्सो ही इज ड्रिवन बाय दैट वेंडेटा विच इज वेरी इमोशनल एंड वेरी ह्यूमन बट फॉर दैट ही कैन कट एनीबडीज थ्रोट. तो मुझे कुंदन ने ये बात कही थी जब मैंने एक बार कुंदन से मैं बाद में फिल्म के बाद उसने कहा तूने बहुत अच्छा किया. तो मैंने कहा थैंक यू सर एंड ही सेड नहीं यार बट उसमें सुधीर का बहुत बड़ा हाथ है बिकॉज आई डोंट थिंक आई वुड हैव ट्रस्टेड यू टू प्ले दैट रोल. सो आई थिंक इट वॉज अ वेरी बिग थिंग. आई विल नॉट नेम हियर बट अ वेरी बिग डायरेक्टर इन थिएटर when I was in NSD, मैं National School of Drama में गया था तो शेक्सपियर का एक प्ले हो रहा था. मैं वो भी नहीं बताऊंगा क्योंकि नहीं तो आप लोग ट्रेस कर लेंगे कौन डायरेक्टर है. तो उन्होंने मुझे बुला के कहा था कि सौरभ आई विल नॉट गिव यू अ रोल इन दिस प्ले बिकॉज एक्टर्स कैन नॉट बी फैट एंड आई हैड दिस ह्यूज प्रॉब्लम एंड आई आस्क्ड दैट व्हाट फैट पीपल डू नॉट डू डू नॉट दे डोंट लव दे डोंट एनवे दे डोंट हैव अ सेक्सुअल लाइफ or they don't get depressed or they are not vindictive. What is it that a fat man does not do? So I never understood that logic, but I think it's an image in people's mind that mota hai to hasayega hi, khush rehta hoga, but it's not true. And Sudhir saw that and that's how my career was carved. Because is raat ki subah nahi, then after that, jo bhi mere paas, uske baad mere paas kareeb film aayi, जिसमें एक तरह का रोल था और उसी वक्त मुझे सत्या ऑफर हुई जिसमें एक बिल्कुल ही अलग कलर का रोल था एंड दैट्स हाउ माय करियर स्टार्टेड एंड द होल उसका जो पूरा श्रेय है वो सुधीर को जाता है कि उन्होंने अच्छा अब थोड़ा सा और एक दो चीजें और बात करते हैं. सुधीर कम्स अप विद स्ट्रेंज एनालॉजी एट टाइम्स स्ट्रेंज नहीं बहुत करेक्ट होती है. जैसे एक बार मुझे याद है सुधीर मेरे घर पे थे पार्टी चल रही थी और एक जुरासिक पार्क उन दिनों आई थी और बहुत बड़ी हिट हुई थी. जुरासिक पार्क वॉज लाइक $200 million उस टाइम में बहुत रकम थी. वो इतना कुछ कर रहा था सुधीर चुपचाप ऐसे बैठे हुए थे. Somebody was constantly saying, "What a film, यार hats off to Spielberg and what a film and what a film and what a film." So Sudhir kafi der to chup rahe. Uske baad Sudhir ke muh se nikal gaya and he says, "Sorry, but it's a shit." So wo aadmi jo tha wo kafi samajhdar tha aur kafi hazir jawab tha. Usne kaha, "Haan Sudhir bhai, but it's a $200 million shit." To phir finally Sudhir ka jawab aaya tha, "Of course, the shit always flows on the top." So, I think Sudhir is, though I have never seen him criticizing anybody's film or any kind of film, but I think he has very strong ideas about how to make films and what to make, what films he wants to make. And I'm sure that you have a certain kind of a film which you reject not to make and a certain kind of a film which you want to make. So what is the kind of film and what is this, what people say is meaningful cinema or meaningless cinema? What is your take on that? I don't have that take actually. Kya hota hai, thoda sa ek image hota hai. Kya aap film banate ho, वो थोड़ा सा अजीब सा है. मुझे कभी मैं हमेशा कहानियां जो मैंने सोची वो खुद ब खुद आई. एक बहुत बड़ी अमरीकी कवि है, कवियत्री है, वो कहती है कि जो कविता है वो पहाड़ के पास रहती है, माउंटेन्स के पास, तो कहती है वो जो कविता है वो पहाड़ के उस पार से आती है और
कभी मेरे पगल से गुजर रही होती है, मैं पकड़ लेती हूं उसको, तो कहानी भी ऐसी आती है। तो गैरी लिनेकर एक बहुत बड़ा फुटबॉलर है, तो उस अक्सर वो कहते हैं, उससे पूछा किसी ने, हु स्कोर्स द मोस्ट नंबर ऑफ गोल्स, इज इट द पर्सन हु इज इन द राइट प्लेस एट द राइट टाइम, ही सेड नो, यू हैव टू बी इन द राइट प्लेस ऑल द टाइम, देन समटाइम्स द बॉल कम्स टू यू, राइट, तो यू हैव टू बी इन प्रैक्टिस ऑल द टाइम। कौन सी फिल्म आपको अलग अलग नजरिया है, हमारे दोस्त है शेखर कपूर, वो कभी कभी फिल्में बनाते हैं, है ना, मुश्किल से फिल्म बनाते हैं, लेकिन बहुत अच्छी बनाते हैं जब बनाते हैं, है ना। तो शेखर कपूर की शायद 5-6 जो फिल्में होंगी वो किसी की 40 फिल्मों के बराबर होगी जब आज इतिहास लिखा जाएगा, है कि नहीं। लेकिन अब शेखर खुश रह सकता है उस तरह से, याद आखिर अगर बहुत आपकी फिल्में रखी जाएंगी तो 7-8-10 ही रखी जाएंगी अगर आप जीनियस हो तो, नहीं तो 2-3, है ना, तो वो 2-3 कब बनेंगी आपको नहीं पता, आप उसके कंट्रोल में नहीं, आप हमेशा कोशिश करते रहोगे, आप वो एक कहानी आएगी उतरेगी आप में, जैसे शेर उतरता है वो उतरेगी जो आपके लिए होगी, जो सिर्फ आप बना पाओगे, और उस वक्त बहुत सारी चीजें कुछ दुनिया कॉन्स्पायर करेगी और सही एक्टर भी आ जाएंगे और सही माहौल भी आ जाएगा और सही प्रोड्यूसर भी आ जाएगा और वो फिल्म बन जाएगी। आपका काम क्या है, आप वो फिल्म बनाने की कोशिश में लगे हो, अरे काम इतने, तो आप हम मेरा, मैं अकेले अगर बैठा रहूं और कुछ ना करूं तो मैं थोड़ा सा परेशान होता हूं, शेखर की तरह मैं लद्दाख नहीं जा पाता, घूमने नहीं जा पाता, तो अब उसका तरीका है, वो अंग्रेज उमा थोड़ा सा स्टाइलिश आदमी है, वो उसका अलग तरीका होता है, हमारा अलग है, बट वो ऐसा अपना अपना तरीका है। मैं कॉन्स्टेंटली बनाना चाहता हूँ फिल्म, आई वॉन्ट मेक अ फिल्म अयर एक्चुअली, जो होती नहीं, बट कौन सी फिल्म सही है वो पता नहीं है, वो जो फिल्म आप में अटकी रहे, जो कहानी अटकी रहे, जब आप सोचो फिर 6 महीने बाद फिर ख्याल आए, उसमें कुछ आप अपने आप कुछ उभरे, तो मतलब वो कहानी सही होती है, और अक्सर आप गलत कहानी भी चुन लेते हो, ऐसा थोड़ी आप, जब मैं कैलकटा मेल बनाई तो वो तो मैंने जबरदस्ती बनाई थी, क्योंकि भाई मैं कुछ कर नहीं रहा था और सब प्रेशर था कि कुछ, और एक अकलमंद लोगों में एक और प्रॉब्लम होती है, पढ़े लिखे लोगों में, उनको लगता है वो सब कुछ कर सकते हैं, वो बहुत बड़ी गलत फहमी है आर्ट में, कि अरे यार मैं तो यार वो कमर्शियल फिल्म ऐसे ही बना दूंगा बाएं हाथ से, वो बाएं हाथ से कमर्शियल फिल्म नहीं बनती अच्छी, करेक्ट, उसके लिए आपकी फितरत वो होनी पड़ती है, आपकी समझ वो होनी पड़ती है, आपको की वैल्यू सिस्टम आपका वो होना पड़ता है, तब आप मनमोहन देसाई बनते हो ना, करेक्ट, तो ऐसा नहीं है कि मैं यार मनमोहन देसाई बन जाऊंगा, वो तो उसमें क्या होता है, तीन वो जो अक्सर तीन भाई वो सब कोट करते हैं, बट दैट्स नॉट रियलिज्म, कोई एक ही तरीका है कला का, वो तो कहीं लिखा नहीं है, करेक्ट, इनफैक्ट सिर्फ सिनेमा में रियलिज्म की बहुत ज्यादा तारीफ होती है, बाकी आर्ट्स तो छोड़ चुके हैं उसको, हाँ, करेक्ट, है ना, तो ऐसा नहीं है, अलग अलग किस्म से फिल्म बन सकती है, और मैं जो मेरी फितरत है, जब मैं उस फितरत के हिसाब से फिल्म बनाता हूँ, जब लोग ऐसे होते हैं जो क्योंकि मेरी मेथोडोलॉजी ऐसी है कि मेरे साथ लोग ट्रैवल करें, थोड़ा एक्सपेरिमेंट करें, थोड़ा इम्प्रोवाइज करें, कुछ फिल्म को खोजें फिल्म बनाने के दौरान, उस तरह के लोगों के साथ जब मैं ऐसी कहानी चुनूं जो मैं समझता हूँ, जिसकी एक अंडरस्टैंडिंग है, शायद जो फ्रिंज पे लोग रहते हैं, जो थोड़ा मेन स्ट्रीम्स अलग हैं, जो थोड़ा डिस्पोजेस्ड हैं, जो अलग किस्म के लोग हैं जिनके बारे में मेन स्ट्रीम में नहीं है, उनकी कहानियां शायद मुझे ज्यादा आकर्षित करती, शायद चाहे वो कोई भी हो, वो ज्यादा, चाहे वो औरत हो, चाहे वो जो भी हो, बट मतलब वो क्लीशे में ना जाके एक तरह की कहानियां आपको अट्रैक्ट करती हैं और आप बार बार वापस जाते हो, तो इसीलिए मैं, ये वो मंजिल तो नहीं पॉलिटिकल है यूपी में, तो आज दासदेव पॉलिटिकल है यूपी में, तो वो देवदास की कहानी जो थी जब मैंने सोचना शुरू किया तो इन अपने आप ही वो कुछ और बनने लगी, अब वो देवदास से दासदेव बन गई, तो मैंने नाम उसका दासदेव रख दिया, क्योंकि मैं
अभी तक वो देवदास को आपने एक तरह से देखा था, वो शरद चंद आई ओ, वो तीन कैरेक्टर्स हैं, तो आप यू ओ अ डेट, सो यू एक्नॉलेज दैट डेट. उसमें फिर शेक्सपियर साहब भी चले आए, तो अब वो आई एक्नॉलेज दैट ऑल्सो इन द टाइटल्स. वो जो कहानी है वो इस तरह से बन गई और वो ऐसा है, और वो एक दास से देव की जर्नी है, तो वो पारो भी कुछ अलग है. वो चंद्रमुखी अब कहानी सुना रही है, और आज के जमाने में अगर एक यंग पॉलिटिकल विरासत जिसकी हो, एक एयर हो पॉलिटिकल फॉर्चून का, एक वारिस एक पॉलिटिकल खानदान का, उसकी उस वो किसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, किस औरत को? वो आज की वो प्रोस्टिट्यूट जो है वो कौन है? तो चंद्रमुखी आज की कौन है? तो शायद वो है जो पैसा संभालती है पॉलिटिशियंस का, शायद वो है जो पार्ट कोर्टिजन पार्ट व्हाटएवर है, तो वो चंद्रमुखी है. तो फिर कहानियां कुछ अलग ही बन गई, तो उसका नाम दासदेव. बट वो आपकी फितरत एक होती है जो आपको, एंड यू हैव टू फॉलो दैट दैट इंस्टिंक्ट, बिकॉज दैट इज ऑल यू हैव, और कुछ है नहीं आपके पास. उसको थोड़ा सा आप वो थोड़ा पकड़ के रखना कहानी को, थोड़ा सेरेब्रल, थोड़ा बहना उसके साथ, उसका ट्रिक है किस तरह से वो आप करते करते कुछ आपको समझ में आता है. ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है इसमें कि ये कॉन्फ्लिक्ट हमेशा होता रहता है, फिल्म मेकर्स के साथ भी होता है, एक्टर्स के साथ भी होता है, और फिर कैसे हर फॉर्म ऑफ आर्ट में होता है कि देयर इज अ पॉपुलैरिटी क्वोशेंट इन एवरी आर्ट विच एक्चुअली ट्रांसलेट्स इनटू मनी एंड ऑल्सो ट्रांसलेट्स इनटू पावर. पावर मतलब जैसे हर फिल्म मेकर चाहता है कि उसकी फिल्म हिट हो, उसके पीछे न सिर्फ पैसा है बल्कि एक तरह का एक कुशनिंग आपको मिल जाती है कि भाई कल को जब मैं उठूं और मैं बोलूं कि मैं ये फिल्म बनाना चाहता हूं तो मेरे पीछे 10 लोग और खड़े हो जाए और मैं फिल्म बना सकूं. ये एक वो होता है. तो जो सबसे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट चलता है वो ये होता है किस तरह की फिल्म बनाए. और ये इनिशियल ईयर्स में बहुत ज्यादा मेरे ख्याल से फिल्म मेकर्स तो बहुत ज्यादा इस चीज से जूझते हैं कि यार जैसे एक बहुत फेमस फिल्म मेकर है, मैं उनके साथ एक बार ट्रैवल कर रहा था फ्लाइट में, तो बात चल रही थी एंड वो काफी फिल्में बना चुके हैं. सो अक्सर मैंने ये सुना था कि पहले वो फिल्म बनाओ जो हिट हो, जो मार्केट आपको बताती है कि ऐसी फिल्म बनाओगे, ऐसा स्टार लोगे, ऐसा होगा तो आप यू विल बी एबल टू मेक योर फिल्म. मोस्ट ऑफ द फिल्म मेकर्स कम अप विद अ प्लान बी, कि उनका प्लान बेसिकली उनका जो बेसिक जो छुपा हुआ प्लान होता है वो ये होता है कि आज मैं इनकी फिल्म बना देता हूं, मैं वो उस जगह पहुंच जाऊं कि जब ये मेरे को मना ना कर पाए और उस दिन फिर मैं अपनी फिल्म बनाऊंगा. एंड इट वाज क्वाइट अ रेवलेशन फॉर मी दैट दिस वेरी फिल्म फेमस फिल्म मेकर हु मेड अ नंबर ऑफ फिल्म्स वेरी कमर्शियली हिट फिल्म्स, आई वाज जनरली टॉकिंग टू हिम एंड ही सेड दैट कि सौरभ इफ यू डोंट मेक योर फर्स्ट फिल्म एज योर ओन फिल्म यू नेवर मेक दैट फिल्म. सो एक बहुत चीज है कि अपनी फितरत को पहचानना, कि जो सुधीर ने बात कही और ये चीज मैंने इनसे सीखी है. इन्होंने मुझे एक एडवाइस दी थी जब मैं नया नया आया था मुंबई शहर में, तो मैं थिएटर से आया हुआ और बहुत चीजें थी, मुझे लगता था कि ये खराब सिनेमा है और ये अच्छा सिनेमा है और मैं ये नहीं करूंगा और मैं ये करूंगा. तो इन्होंने एक दिन मुझे ऐसी बैठ के समझाया था, इन्होंने कहा देखो सौरभ, अच्छा बुरा कुछ होता नहीं है, ये एक सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू है. आपको लगता है कि ये काम अच्छा है और ये काम बुरा है, तो क्या है कि जो आपको अच्छा लगता है उसमें आपका मन है तो आप हाथ जोड़ के कहते हो कि ये मेरे को दे दो. और अक्सर जिस तरह का काम आपको अच्छा लगता है, स्पेशली मेरे केस में जिस तरह का सिनेमा मुझे पसंद था, कहना अक्सर फिल्म मेकर जब आपके पास आएगा तो ये बोलेगा कि भाई मेरे पास पैसे नहीं है लेकिन मेरे पास ये फिल्म है, मैं फिल्म बनाना चाहता हूं, मैं चाहता हूं तुम उसमें हो, तो उसमें तुम्हें फ्री में काम करना पड़ेगा. तो क्या करना कि जो फिल्म में तुम्हें इंटरेस्ट नहीं है, तुम्हें लगता है कि नहीं ये फिल्म मैं नहीं करूंगा चलेगा, लेकिन कोई आदमी आपके पीछे पड़ा हुआ है, वो आपकी इज्जत करता है, वो कहता है कि नहीं साहब मुझे आप ही चाहिए आप ही चाहिए, तो कहना उसमें तोड़ के पैसे लेना ताकि उसमें जो पैसे कमाओ उसके बाद कल को जो फिल्म मेकर या कोई एक ऐसी फिल्म आए जो तुम करना चाहते हो तो तुम उसको कर सको. लेकिन जो आपकी अपनी फितरत है, जो आपको पसंद है, उसको हमेशा ध्यान में रखना बहुत जरूरी है. नहीं तो दिमाग एक ऐसी चीज होती है जो बहुत जल्दी
बहुत चीजों को, नहीं तो आप शॉर्ट होके कैसे करोगे यार, जो आपको पसंद नहीं है वो करेक्ट, तो आप किसके हिसाब से सोचोगे कि वो ऑडियंस, जैसे पहले होता था ना वो ट्रायल होते थे इंडियन हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में, तो प्रोड्यूसर के मैनेजर होता था, कोई होता था, बोले सर, बोले ले आया, तो बोले हाँ सर चार मास्क दो क्लास लेके आया तो मतलब चार कुछ जो नॉर्म, आप किसके हिसाब से बोलोगे ये शॉर्ट ओके है, आप अपने हिसाब से तो बोलोगे ना, करेक्ट, तो आपको अपनी फितरत अगर नहीं पकड़ोगे तो आप शॉर्ट ओके कैसे करोगे, आप किसी और के उससे तो नहीं कर सकते ना। सो हैविंग सेड दैट, now this is a very interesting thing in today's time when there is a corporate ek structure ban gaya hai film industry ke andar aur kafi cheeze especially the marketing part of it kafi cheeze hum apply karte hain jaise ab tests hote hain bahut sare aur jab aap script sunane jaate hain to ab aap aapko ek pura sea of people cross karna padta hai kisi ki samajh mein aati hai kisi ki samajh mein nahi aati hai koi kuch परेशान होता है क्योंकि उसके घर में कुछ प्रॉब्लम है कोई ये सोच रहा होता है कि यार मेरी नौकरी ये निकलने वाली है या किसी को बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होता है अब ये जब सारी चीजें होती हैं उसमें एक फिल्म मेकर फिल्म मेकिंग इज नॉट आई थिंक दैट इट्स नॉट अ वेरी डेमोक्रेटिक प्रोसेस इट इज नॉट दैट देयर विल बी वोटिंग दैट हाउ टू टेक अ शॉट एंड देयर विल बी वोटिंग हाउ टू डिसाइड अ फिल्म सो I'm asking you because now you are a filmmaker who actually has seen both the eras when there were independent producers jahan pe independent producer ke paas jaake baat karte the aur kehte the ki sahab meri ye film hai uski samajh mein aa gayi to theek hai to wo film banti thi lekin now in the world of corporate this thing what is the kind of experience you have do you find it easier now to make films or do you find it difficult And the film has to be yours. फिल्म में बनती प्रोड्यूसर जो है ना बड़ा इंपॉर्टेंट आदमी और मुझे हमेशा लगा है कि प्रोड्यूसर अच्छा प्रोड्यूसर जो होता है वो बहुत ग्रेसफुल आदमी होता है इट्स एन एक्ट ऑफ ग्रेस ना क्योंकि आपकी ड्रीम पे पैसे लगा रहा आपको बनाने दे रहा फिल्म आपको क्रेडिट दे रहा है तालियां आपको मिल रही है वो फिल्म बना रहा है तो अच्छा प्रोड्यूसर और आज भी फिल्म अच्छी बनेगी तभी जब या तो आप खुद प्रोड्यूसर होगे उसके या कोई अच्छा प्रोड्यूसर साथ में होगा अब वो पैसे लाला जी से लेके आएगा और वो हुंडी साइन करेगा कि कॉर्पोरेट से लेके आएगा या कन्विंस करेगा वो एक अलग किस्सा है लेकिन प्रोड्यूसर अच्छा होना बहुत जरूरी है और हमेशा अच्छी फिल्में तभी बनती हैं अब इस रात की सुबह नहीं इसलिए बनी थी क्योंकि अमित खन्ना साहब थे है ना तो देयर वाज दैट इंडिपेंडेंस ना कि आप फिल्म लिमिटेशन ये है कोई ये नहीं है तो आप हमेशा जब अच्छी फिल्म तब बनती है जब वो माहौल व्हाट डज द प्रोड्यूसर डू ही क्रिएट्स एन एटमॉस्फेयर ही हैज टेस्ट ही पुट्स द राइट पीपल टुगेदर ही अलाउज मतलब वो समझता है कि भाई फिल्म कैसे बनती है वो क्या मैजिक होता है लोगों के बीच में क्यों जरूरी है एक राइट टीम उस राइट टीम को किस स्टेट में रखना है उस पर थोड़ा सा प्रेशर भी कैसे बना के रखना है बिकॉज आफ्टर ऑल इकोनॉमिक्स तो है सिनेमा में तो आप बजट कंट्रोल जितना आपको इंडिपेंडेंट रहना है उतना ही आपको बजट कंट्रोल में रखना पड़े वो एक फंडामेंटल रूल है वो चाहे ऋषिदा के टाइम पे था चाहे किसी के टाइम पे था चाहे आज है ऋषिदा बोलते थे कि तुम इतना स्टॉक क्यों यूज कर रहे हो यार मैं तो आनंद ने भी 32,000 feet यूज किया था सर इन आनंद He was not shooting like that because he knew he was not making the typical Rajesh Khanna film or the typical Amitabh Bachchan film. तो वो समझ रहे थे वो तो जितना भी इंडिपेंडेंस आपको चाहिए तो फिर आपको बजट और ऋषिका की भी फिल्में अच्छी बनी क्योंकि सिप्पी साहब प्रोड्यूसर थे ना आप तब देखो तब भी एक अच्छा प्रोड्यूसर था आप तब देखो तो मतलब आई थिंक वेन एवर यू गेट अ गुड प्रोड्यूसर अच्छा बुरा वक्त मुझे लगता हमेशा था आज के लोग बहुत ज्यादा बोलते आज ऑडियंस मेच्योर हो गई अरे भाई कल मेच्योर नहीं थी क्या यार अपने बाप को गाली दे रहे हो बच्चे लोग आज के बच्चे क्या बोल रहे हैं तो हमारे बाप बेवकूफ थे क्या मतलब है गाइड क्या चली नहीं थी करेक्ट है ना कि ऋषि राज जैसे फिल्म मेकर नहीं थे कि विशांत का नाम फिल्म मेकर नहीं था Correct. कि राज कपूर फिल्म मेकर नहीं था तो क्या बोल रहे आज बल्कि उतनी कॉम्प्लेक्सिटी से फिल्म इंडिपेंडेंट फिल्म दिमाग से बनाना गुरुदत्त साहब के वक्त में भी मुश्किल था है ना
और आज भी मुश्किल है। हमेशा जब आप आजाद ख्याल रहोगे तो आपको मुश्किल होगी। आपके बच्चे गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ेंगे, पब्लिक स्कूल में नहीं पढ़ेंगे, ये याद रख लो बेटा। तो बच्चे ना करो मेरे तरह तो और भी फायदा है। तो वो तक आपने देखो एक गाना है दासदेव में, वो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, कुछ उंज भी रहा अखिया से, कुछ गल बिच गमदा चौक भी सी, कुछ शहर के लोग भी जालिम सब, कुछ सालू मरंदा शौक भी सी। तो हमको किसी डॉक्टर ने तो बोला ही था फिल्में बनाने आओ। अबे फिल्में बनाने आए हमको, इंडिपेंडेंट थे। जावेद साहब ने मुझसे कहा था कि आप मत बनाइए वो मंजिल दुनिया, आप जो हम आपके लिए बड़ी फिल्म खड़ी करता। मेरा शौक था ना कि मैं ये बनाऊ। तो अब मैं कंप्लेन कैसे करूं? मुश्किल भाई, जिसने बनाई किसी के पास 10 बेडरूम टेरेस है और मेरे पास मड आइलैंड में 3 बेडरूम टेरेस है, बुरा नहीं है यार क्या? ठीक है यार, आपने वो डिसीजंस लिए ना। और अच्छा, अच्छे मन से अगर आप फिल्म बनाएंगे तो उस फिल्म की कोई ना कोई जिंदगी होगी। आप इतना याद रखो, अगर फिल्म अच्छी होगी वाकई उस वक्त के लिए नहीं, सिर्फ की कॉन्ट्रोवर्शियल होगी कि उसने थोड़ी सी कुछ सेंसेशनल बात कर दी होगी, वो नहीं। अगर वाकई फिल्म अच्छी होगी, मतलब कहानी अच्छे से सुनाई गई होगी, तकनीक अच्छी होगी, सिनेमैटिक होगी, परफॉर्मेंसेस अच्छे होंगे, अंदाजे बयां अच्छा होगा, तो फिर फिल्म लास्ट करेगी। वो तब चलेगी या आज चलेगी या वो चलती रहेगी ना, और वो उस वक्त भी चल सकती है। ऐसा नहीं कि उस वक्त जो फिल्म चली वो खराब फिल्म है। There are no such rules actually. Correct. So forget, ये जो हम लोग ये रूल्स बनाते रहते हैं, अकलमंद लोग उनको गाली देते रहते हैं। तो आज थोड़ा सा माहौल इसलिए अच्छा है कि दोनों जो आपस में बातचीत ज्यादा थोड़ी। There are not these divergent camps. एक बार जीपी सिप्पी साहब ने को मृणाल सेन ने कहा कि आपको प्रकाश झा की फिल्म बनानी चाहिए, वो तब डॉक्यूमेंट्री और दामल जैसी फिल्म बना रहे थे। तो मैं लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर, लेकिन सिप्पी साहब ने कहा था या हूं क्या है ना। तो आप तब से आज आप जब कहते हो किसी भी कमर्शियल प्रोड्यूसर को कि यार वो चौथी कूट देखी तुमने, हाँ। बहुत अच्छी फिल्म है भाई, तुम्हें बहुत सिनेमैटिक है, हाँ। चलेगी शायद नहीं, आई होपफुली चलेगी जितने बजट में है। लेकिन अगर आप किसी को बोलोगे तो ये शब्द नहीं इस्तेमाल करेगा, इसलिए आज थोड़ा बेटर है मेरे ख्याल से। आपस में थोड़ा सा इतनी वॉर नहीं, जो वॉर पहले खामखा थी ना कि आप इस तरह के हो, आप इस तरह के हो, उस तरह के मतलब वो कास्ट सिस्टम थोड़ा खत्म हो गया, माइल्ड हो गया, कम से कम माइल्ड थोड़ा सा हो गया, या है भी तो कम से कम वायलेंस खत्म हो गई। जी चलिए, तो ऑन दिस नोट आई विल स्टॉप द The flow of questions here, and I think we'll open it for the audience. आप लोग जो भी सवाल पूछना चाहें सुधीर से, क्योंकि मैं बाकी सवाल जो हैं वो इनसे इनके ऑफिस में जाके पूछता ही रहूँगा। तो चलो। As we said earlier that माइक जब आपके पास आएगा तो आप सवाल पूछेंगे। One of the areas which Sudhir has done brilliant work is on television. I think that area also, Sudhir, we should touch because television has really become very big. Yeah. And the I think वो जो television हुआ था उस ज़माने में और वो भी एक accident मान लीजिए जो भी था कि एक दूरदर्शन खुला और उस ज़माने के कई सारे directors जो so called in quotes अच्छे directors थे उनके पास काम नहीं था और उन्होंने टेलीविजन की तरफ रुझान लिया क्योंकि वो कम से कम कहानियां या सेंसिबिलिटीज उनकी उतनी ऑफेंड नहीं हो रही थी उस तरह की फिल्म से, कहानियों से, और बहुत इंटरेस्टिंग टेलीविजन हुआ। और मुझे ऐसा लगता है कि आज जब आप नेट पे टेलीविजन देख रहे हो और आजकल नेट सीरीज की बात कर रहे हैं तो वो जो कैलिबर, इनफैक्ट मुझे काफी फनी लगता है अशोका कि कई लोग आके हमसे अब समझाते हैं हमको कि उस तरह का टेलीविजन यार तुमको बनाना चाहिए। तो मैं हमेशा कहता हूं यार हम ही लोग तो है जिन्होंने बनाया था, गोविंद नानी ने तमस बनाया था,
है ना, श्याम बेनेगल ने ही महाभारत और वो डिस्कवरी बनाई थी, डिस्कवरी ऑफ इंडिया, भारत एक खोज बनाया था. अमित खन्ना साहब यहाँ बैठे हैं, पार्ट ऑफ द होल मूवमेंट ऑफ टेलीविजन बुनियाद जैसा सीरीज जो है इन्हीं लोगों ने बनाया था, सिप्पी फिल्म. अमित खन्ना वाज हेडिंग द टीवी विंग ऑफ व्हाटएवर. सो जो इस चाहे वो कविता चौधरी का उड़ान हो, यू नो, चाहे वो जिस तरह की कई कई बने, चाहे सुधांशु मेरे भाई ने बनाया था, कब तक पुकारूं जो हमने प्रोड्यूस किया था, अतुल बैठे हैं उन्होंने लिखा भी था, तो वो उस तरह का जो टेलीविजन बना उस जमाने में, आई थिंक मतलब क्यों खत्म हुआ वो पता नहीं. आप यू वर इन्वॉल्व इन द फर्स्ट यू नो कुंदन शाह मंजुल सिन्हा ये जो है जिंदगी द फर्स्ट सीरीज अशोक वॉज देयर. So all that was tremendous, I think, and very very independent minds worked. और मेरे ख्याल से with minimum censorship. एक कुंदन का प्रोग्राम था पुलिस स्टेशन, वो बैन हुआ था. Otherwise, नुक्कड़, for instance, you know that kind of work. महाभारत, रामायण, मतलब हर तरह का, हर जॉन कॉमेडी, प्रेमचंद के नॉवेल्स, एक कहानी, बहुत सारी कहानियां, और एंड एन ऑडियंस जो देखती थी उन सीरीज को और जो बहुत पसंद करती थी, तो वो बहुत मुझे लगता है वो मैं तो बहुत इंटरेस्टेड हूँ उसमें वापस जाने, और कब तक पुकारूं जैसे कि कहानी सुनाने में वापस, तो क्योंकि वो थोड़ा सा आपको वक्त देता है. और फिल्में जो है वो थोड़ी थोड़ी, बिकॉज उनका कॉस्ट ऑफ रिलीज इतना ज्यादा होता जा रहा है, जो मार्केटिंग कॉस्ट है. Amit is the visionary actually who predicted a lot of what is going to happen. Amit saab batate the humko, tab hum mante nahi the. So I mean, jis tarah se changes hote ja rahe hain, to maybe the theatrical will only be the big franchise films or the big so called films, aur har cheez jo hai wo television pe jayega, matlab aapka series mein jayega, aur aapke delivery systems alag honge, aur delivery systems kuch bhi ho sakte hain, wo sirf phone nahi hoga, smart tv bhi hoga. आज घर में जो होम थिएटर है वो भी बेहतर होता जा रहा है, तो इट्स अ आई थिंक वेरी इंटरेस्टिंग मीडियम कमिंग बैक, बट दैट टाइम द टेलीविजन वाज अ बिग ट्रेनिंग ग्राउंड फॉर अस. बहुत गलतियां करने का मौका मिला, और बहुत इंटरेस्टिंग. करमचंद था, उसका पायलट लिखा था मैंने, तब आलोकनाथ कर रहा था, करमचंद पंकज जी कर रहा था, तो उस तरह से मतलब इट वॉज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग द टेलीविजन ऑफ दैट टाइम, एंड वेरी इन्वेंटिव, और इतना कुछ काम बहुत इंटरेस्टिंग हुआ है उस जमाने में. और उसमें अगर अच्छा टेलीविजन जो है वो बहुत मुश्किल है बनाना, क्योंकि मीडियम देखिए सिनेमा का जो है वो हमारी मीडियोक्रिटी को संभाल लेता थोड़ा. आर फिल्म्स लुक बेटर देन वी आर. टेलीविजन बनाने में एक्चुअली टैलेंटेड होना पड़ता, अच्छा टेलीविजन अगर आप मतलब यू हैव टू होल्ड इट राइट, देयर इज नॉट दैट बिग यू नो स्क्रीन हेल्पिंग यू राइट. सो द बिगेस्ट कैन फेल ऑन टेलीविजन ऑन दैट द अनफोल्डिंग द परफॉर्मेंसेस द डिटेलिंग दैट यू कैन डू द इलैबोरेशन. आई फील दैट इट्स वेरी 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 गुड एंड आई वुड लव टू गो बैक टू इट. सिनेमा अगर आप सीख रहे हैं जिस टाइम, किस तरीके का सिनेमा हमको देखना सही चाहिए, एक्चुअली हमारी सोच है अभी कॉन्सेप्ट से हमें फ्री होना होगा. हम जिस चीज़ को लेके बड़े हुए हैं, जैसा हमारा बचपन रहा है, जहाँ हम पले बड़े हैं, वहाँ से हमने कुछ चीज़ें ग्रैब करी हैं, हमने कुछ चीज़ें देखी हैं, वो सोच आज भी हमारे अंदर जिंदा है, और उसी को लेकर के हमें आगे बढ़ना है, और उसी सोच से आगे बढ़ना है. तो सर वैसा सिनेमा हमें मुझे बनाना होगा आगे, लेकिन क्या है, मार्केट चेंज हो रही है, सिनेमा भी चेंज हो रहा है, हर एक टिकट में अपनी एक अलग अलग चीज़ें आ रही हैं. तो सर मेरा सवाल सिर्फ यही है, किस तरीके की सिनेमा देखने से देखना जरूरी है एक्चुअली? यार देखिए, इसके सवाल समझ रहा हूँ आपका, इसका कोई अगर सच में बताऊं तो जवाब कोई क्लियर एक नहीं है. मैं कहूंगा आप हर तरह का सिनेमा देखो, फिर जिस तरफ आपका रुझान है, इसलिए नहीं कि आपको गर्लफ्रेंड को पसंद है
ये आपका पीयर ग्रुप को पसंद है, आप अंधेरे कमरे में बैठ के किस चीज को पसंद करते हो वो आपकी फितरत है, उस तरह का सिनेमा बनाओ, अपने से सवाल पूछो, लेकिन देखो सब कुछ, क्योंकि वहां से आपको क्या मिलेगा, बिकॉज आप पहली फिल्म बनाना जो है उसके बाद जब आप फिल्में बनाओ जो लंबा खेल है उसमें थोड़ा पढ़ा लिखा होना जरूरी है लंबे खेल के लिए, तो एक्सपोजर जरूरी है, लेकिन फितरत को भी अपनी पहचानना कि अंदाजे बया आपका क्या होगा, बंसाली का अंदाजे में अपना है उसका, है ना, चौथी कूट के डायरेक्टर का अलग है, अनुराग कश्यप का अलग है, विशाल भारद्वाज का अलग है, यू नो अभी रोहित शेट्टी का अलग है, डेविड धवन का अलग था, कुंदन शाह का अलग है, तो आपको अपनी फितरत पहचानो, लेकिन देखो सब, और बहुत ये जरूरी नहीं है कि हर चीज जो है आप जो देखते हो उस तरह का, आई लाइक टू सी फिल्म विच आई डोंट वॉन्ट टू मेक, हर तरह की फिल्म मैं नहीं बना सकता, लेकिन वो दूसरे की फिल्म कहां मुझे असर करती है, क्या सिखाती है मुझे नहीं पता, तो आप हमेशा ताली बजाने को तैयार हो, अगर आप फिल्म मेकर अंधेरे में बैठ के ताली बजाओ जब अच्छा काम हो, है ना, हमेशा, तो आप थोड़ा सा सेल्फ ऑब्सेस भी ना हो लेकिन सेल्फ कॉन्फिडेंट रहो। या सो बीइंग अ बिगिनर इन एक्टिंग टू बी एन एक्ट्रेस माय क्वेश्चन इज लाइक व्हाट आर द बेसिक स्किल सेट्स आप ऑडिशन देखते हो तो आप देखते हो ये एन ऑडिशन इज एन अनफेयर थिंग, उस वक्त आपको हिंदुस्तान में खासकर आपको दो दिन दो घंटे पहले किसी ने कुछ दिया है आप उसको पढ़ रहे हो, मैं देख रहा हूं कि आपका अप्रोच क्या है उसको, आप किस तरह से उन चार लाइनों को अप्रोच कर रहे हो, आप आपकी खोज एक दो तीन चार टेक में क्या है, आपकी इंस्टिंक्ट क्या है, वो सतीश यू वांट टू आस्क यू माय माय क्या हंसी रुक नहीं पा रही है क्योंकि अमित ने मुझे किस्सा सुनाया और अभी हम बात कर रहे थे कि अभी किसी ने क्वेश्चन पूछा कि कुछ बनने के लिए कैसी पिक्चरें देखें कैसे डायरेक्टर बने, तो हमने कान में किस्सा सुनाया जो मैं शेयर करना चाहूँगा, मेरी हंसी नहीं रुक रही है शायद आपकी भी नहीं रुकेगी। सत्यन बोस एक डायरेक्टर थे जिन्होंने दोस्ती, चलती का नाम गाड़ी, जागृति, बड़ी सोशल फिल्में बनाई ब्लैक एंड व्हाइट टाइम में, और बहुत बड़े डायरेक्टर थे। वो डायरेक्टर कैसे बने थे वो अमित ने मुझे बताया, कलकत्ता में चार दोस्त सड़क पे घूम रहे थे, मस्ती कर रहे थे, तो उन्होंने कहा चलो एक लॉटरी डालते हैं और लॉटरी डाल के पर्ची निकालते हैं और जो पर्ची में जो निकलेगा ना उसको लाइफ में वो बनना पड़ेगा, तो इंजीनियर, डॉक्टर, फिल्म मेकर, फिल्म डायरेक्टर, ऐसे करके डाल दी, सत्य बोस की पर्ची आई फिल्म डायरेक्टर की, और वो बाई से जो फिल्म डायरेक्टर को उन्होंने कोई ट्रेनिंग ली थी और वो फिल्म डायरेक्टर बन गए और सुपर डायरेक्टर बन गए। व्हाट अ प्रीवियर, व्हाट अ प्रीवियर। गुड इवनिंग सर, फर्स्ट आई एम मनोज हियर, आई वुड लाइक टू थैंक सुधीर जी बिकॉज़ ही वाज द फर्स्ट पर्सन हु गेव मी अ ब्रेक टू कम इनटू द इंडस्ट्री एज एन असिस्टेंट डायरेक्टर ऑन हिज शो कॉल्ड तलाश व्हिच इज नॉट मेंशनड देयर। My question is in two part. Part A, with the corporatization of film production, directors are expected to make a beautiful presentation, like a PowerPoint presentation, more than what earlier people used to do. So how proficient this person, he or she, has to be in PowerPoint, that's now a must. How to handle that situation? Part two is, what a director do when he's not a writer himself, because I think Sudhir ji has almost written all his films. What if I can't write and yet I think I can direct another person's stories? Lot of directors don't write, but you choose what the material that you are want to work with and you work with it. Lot of directors don't write.
मतलब इन द सेंस लिटरली दे डोंट राइट बट मतलब द चॉइस ऑफ सब्जेक्ट टू विच यू आर अट्रैक्टेड. मतलब मेरी पार्टनर थी जिंदगी में, उनका नाम था रेणु सलूजा, तो वो हमेशा बोलती थी कि मतलब एडिट इज द फाइनल रीराइट. सो मुझे लगता है फिल्म मेकिंग इज अ कॉन्स्टेंट प्रोसेस ऑफ राइटिंग. आप पहले कोरे कागज पे लिखते हो, फिर बाद में कैमरा एक्टर सबके साथ लिखते हो, फिर आप एडिट करते हो, फिर रीराइट करते हो, फिर आप साउंड डालते हो, आप म्यूजिक क्या डालोगे उससे फिल्म रीराइट हो जाती है. आप गलत म्यूजिक डालते हो तो पूरी फिल्म दूसरी हो जाएगी. तो मुझे लगता है फॉर एग्जाम्पल रहमान जो है वो ऑलमोस्ट को राइटर है फिल्मों का, जो उसका बैकग्राउंड है ही वॉज ऑलमोस्ट राइटिंग. आप रहमान का बैकग्राउंड निकाल के देखो फिल्मों से कभी देखो. सो आई मीन राइटिंग इज अ लूजली यूज्ड वर्ड बट यू आर इंटरेस्टेड इन अ काइंड ऑफ सब्जेक्ट नो. तो आप किसी के साथ बैठो वो लिखे और आप अपनी कौन सी स्क्रिप्ट चुनो उस तरह से, जैसे एक एक्टर भी तो चुनता है कोई स्क्रिप्ट, तो आप चुनो जो आप अच्छे से फिर से लिख पाओगे कहानी स्क्रीन पे. तो आपकी फितरत होनी चाहिए ना वो, तो वो आप बैठो. राइटिंग में इन्वॉल्व नहीं होगे तो फिल्म मेकर लंबे नहीं बनोगे, इतना मैं आपको बता दूं. वो आदमी जो राइटर होता है या जो कहानियां जिसके दिमाग में आती हैं, कोई लिटरली लिखना मतलब वो तो नॉवेलिस्ट हो गया ना, वो तो लिटरली आदमी हो गया. जो सिनेमा वाला जो जिसको लिखना बोलते हैं, जो लूजली वर्ड है, जिसको कहानियां अगर आपके पास, कुरोसावा साहब ने एक बार हम लोगों को कहा था टोक्यो में कि तुम वही फिल्म मेक द फिल्म दैट यू वांट टू मेक, राइट. तो सबने कहा कैसे यार, हमेशा तो नहीं बना सकते. तो बोले जब कभी प्रोड्यूसर बोले यू टेक द फिल्म टू अ प्रोड्यूसर, ही सेज नॉट दिस वन, यू से वेट अ मिनट व्हाट अबाउट दिस वन. उन्होंने ऐसे किया था, बोले नॉट दिस वन व्हाट अबाउट दिस वन, इधर से निकालिए. तो बोले अगर तुम डायरेक्टर बनना चाहते हो तुम्हारे पास 8-10 कहानियां होनी चाहिए कम से कम. बनेगी वो जो उस वक्त प्रोड्यूस हो जाएगी. राय बाबू ने पहले लिखी थी घरे बाहरे, बनाई आखिर में ऑलमोस्ट, है ना. तो वो रूल्स नहीं है, लेकिन आप अगर राइटिंग में इन्वॉल्व नहीं होए तो आप लंबे समय तक डायरेक्टर नहीं रह सकते. मेरा ऐसा मानना है कि आपको किसी ना किसी तरह से राइटिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व होना पड़ेगा. आई थिंक वी आर शॉर्ट ऑफ टाइम, वी लीड टू द नेक्स्ट मास्टर क्लास. On behalf of IFTDA, we really want to thank Sudhir, especially Sudhir, because he has always stood by us, by the organization. And I also have been very lucky to work as Sudhir's assistant director for more than 3-4 years. Arey, assistant, he should run the set. Sudhir and Saurabh, again, thanks a lot for being with us for this great master class. I think they need a deserved standing ovation, both of them, to be a part of us. There is Satish Kaushik came up to us and he said that there's something which is very interesting which he wanted to narrate. His assistant director Abhishek made a small film on racism, and I think Satish, can you come up, and Abhishek you also please come, which has got more than 10 lakh hits, which has recently made a small film. I think the entire fraternity should congratulate him and Satish. Congratulations. Hi, good evening. First of all, Sudhir, Saurabh, I think it was the most interesting conversation between two filmmakers, between two actors and between two writers. You can say that it is, and it is a great learning process for you. मैं सिर्फ आज इसको combined इसलिए किया कि IFTDA के इतने लोग हैं यहाँ पर, and my associate Abhishek Sharma actually has made a very small film
और जो सुधीर से क्वेश्चन पूछे गए थे, सौरभ से क्वेश्चन पूछे गए थे कि कैसी फिल्में बनाए हम, दिल की फिल्म बनाए, वो जरूरी नहीं है कि थिएटर में लगे, वो लोगों तक पहुंच जाए किसी तरह से, किसी जरिए से, आजकल के टाइम में ये बहुत जरूरी है। और आज हम ऐसे दौर में हैं, ऐसे दौर में अगर दिल की फिल्म थिएटर में ना भी ना लगे तो आपके पास ऐसे तरीके हैं कि लोगों तक पहुंच सकती है। वी आर वेरी ब्लेस्ड नाउ बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजी। तो उसी का सिलसिला लेते हुए अभिषेक मुझे अच्छी तरह याद है बिकॉज इज एफडा मेंबर और बहुत सालों से काम कर रहा है। ही ब्रॉट ए वेरी स्मॉल स्क्रिप्ट लॉन्ग टाइम बैक, आज से दो साल होंगे, डेढ़ दो साल, एंड दिस मेरे भाई एक छोटी सी स्क्रिप्ट है, मैं इसको शॉर्ट फिल्म बनाना चाहता हूँ। मैंने कहा बड़ी अच्छी है, इट वॉज ऑन रेसिज्म, वेरी स्मॉल फिल्म। देन वी वेंट एंड शॉर्ट, मेरे को रशीद दिखाता रहा और फिर बाद में इसने मुझे पूरी फिल्म दिखाई। इट वॉज वेरी नाइसली स्वीटली शॉर्ट फिल्म, हिम एंड अपना व्हाट्स हर नेम, जयश्री, शी वॉज ऑल्सो माई असिस्टेंट, बोथ ऑफ देम मेड ए वेरी स्वीट फिल्म, इट केप्ट ऑन लाइन। लेकिन जैसे सुधीर ने बोला कि अच्छी चीज जो है ना उसको रोका नहीं जा सकता, अच्छी फिल्म को रोका नहीं जा सकता, वो किसी भी फॉर्मेट में बने, किसी जरिए से बने। तो आज बाय चांस इन्होंने अपनी कल फिल्म जो है वो फेसबुक पे डाल दी, कल डाली, कब डाली, कल, कल कल डाली, और आज उसके अभी तक 10 लाख हिट्स हो चुके हैं। अमेरिका में हर मिनट में, स्पेशली यूएस, बिकॉज इट इज ऑन रेसिज्म, तो इस वक्त इलेक्शन का टाइम चल रहा है वहां पर, तो हर मिनट के अंदर कम से कम 5,000 हिट, 4,000 हिट जो है वो इंक्रीज होते जा रहे हैं। ही इज बीन फॉलोइंग दैट एंड ही शोड इट टू मी। नाम क्या सर? उसका नाम है लिटिल गर्ल सारा, लिटिल गर्ल सारा, यू मस्ट वॉच इट फेसबुक पे अभिषेक शर्मा के। तो दिस इज ए ग्रेट लेसन फॉर एक्चुअली अवर मेंबर्स हियर, यू नो दैट व्हाट यू थिंक, व्हाट यू थिंक फ्रॉम योर माइंड, हाउ सुधीर सेड दैट ही इज ऑलवेज मेड फिल्म्स व्हिच एक्चुअली टच्ड हिज हार्ट। जावेद साहब ने बोला यार क्यों बना रहे हो यार ये, पर इसको जो बनानी थी बनाई इन्होंने। तो हर जब जब कभी, और हम भी, हमने चाहे डिविएशन करके पिक्चर इधर उधर सब बना ली होगी, लेकिन जब दिल की पिक्चर बनाई ना, पिक्चर वही चली और वही पसंद आई। और बाकी हमने सब चप्पल बनाती काम कर लिए होंगे, लेकिन हमेशा हर फिल्म मेकर, कुकू जी यहां पर है, बहुत से फिल्म मेकर यहां पर, जब दिल की पिक्चर बनाई है तभी चली। तो दिल से, जैसे कि अभिषेक की एक छोटी सी फिल्म अगर 10 लाख, और मेरे को ऐसा लगता है दिस विल इंक्रीज डे बाय डे, इट इज जस्ट ए फर्स्ट डे। So it is a lesson for all of you that what you think you make in any format, आज आप मोबाइल के ऊपर फिल्म बना सकते हैं, अपना कंटेंट और अपनी बात, अपना दिमाग, अपने विचार, और जो अपनी, जो आप कहना चाहते हो वो कहने के लिए आपको कोई रोकने वाला नहीं है। So we are proud of अभिषेक, clap for him। और इससे अच्छा मौका हो नहीं सकता था कि आज पहले दिन ही आपको एक डाइस के ऊपर वो कर लिया जाए। थैंक यू वेरी मच। कहना चाहूंगा, मतलब जो व्हेन वी स्टैंड हियर और आप कह रहे हो मास्टर, तो बहुत सारे लोग थे जर्नी में, वो बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, और आपकी जिंदगी में वो आ जाए ना, तो मेरी जिंदगी में जैसे विनोद चोपड़ा इन ऑर्डर ऑफ अपियरेंस जिसको कहते हैं, कुंदन शाह, सईद मिर्जा, शेखर कपूर, केतन मेहता और जावेद अख्तर, जिन्होंने ये कहा था, लेकिन मैं और सतीश तो एक जमाने में दया और बाहें होते थे, तो वो जो उनकी उन्होंने जो सुझाव दिए मुझे और उनकी जो संगत ने मुझे सिखाया, इस तरह के लोग, वी वर वेरी लकी बिकॉज देयर वाज पीपल लाइक शेखर, पीपल लाइक अमित खन्ना हु अडॉप्टेड मी व्हेन आई फर्स्ट केम आउट, यू नो ऑलमोस्ट पीपल लाइक दैट हु आर विजनरीज, हु सेड यार जाके फिल्म बनाए, इसराज बना, ये लो दो लो। So people like that who, and we were very fortunate at that time that these kind of people, and I would just like to mention them, when you talk about my journey, you are actually talking about their contribution and what they made. Thank you. अच्छी तरह याद है, एक बार हम लोग टीम बनाने वाले थे, क्या उनका घूमते रहते थे सड़कों पे, सुधीर और मैं, सुधीर विनोद चोपड़ा का असिस्टेंट था, मैं शेखर कपूर का असिस्टेंट था, और हम लोग मतलब ना
A-rated assistant actors थे मतलब है ना, जबकि कुक्कू कोहली को एक्चुअली सबसे ज्यादा पैसा मिला करते थे और हम सुना करते थे कुक्कू कोहली को 1,00,000 रुपए महीना मिलता है। कुक्कू जी आई एम राइट, राहुल नोबेल राज कपूर के यहाँ काम करते थे ये, और हम दोनों जो है ये सोचते थे कि यार क्या करें यार। तो हमने एक स्क्रिप्ट लिखी थी जगन्नाथ, रिटन बाय सतीश सुधीर, सलीम जावेद की टीम ने ऐसे बनाना चाहते थे, याद है सुधीर। तो ये पैशन है, ये आप लोगों में इंजेक्ट होना चाहिए कि हम लोग शुरू से ही पागल थे, पागल थे तो आज यहां खड़े हुए, पागल नहीं होते तो शायद खड़े नहीं होते। सर आई थिंक द लास्ट 15 मिनट्स वाज द एक्चुअल मास्टर क्लास। थैंक यू वेरी मच सुधीर, थैंक यू सतीश, थैंक यू अभिषेक, थैंक यू सर साहब, ऑल द बेस्ट, गॉड ब्लेस यू, वी विल वेट फॉर द नेक्स्ट मास्टर क्लास।